Good morning, students. Good morning, everyone. This is Dr. Anurag Singh. I welcome you on board to the present session of Daily Current Affairs Express on India's largest online learning platform, that is Unacademy. तो Unacademy के YouTube चैनल Let's Crack UPSC CSE में आप सभी लोगों का स्पेशल स्वागत आज के करंट अफेयर्स के सेशन में. We are going to see crucial, relevant current affairs news from the Hindu, the Indian Express and Live Mint from UPSC perspective and from the other competitive examinations perspective. But before proceeding ahead, let me know, students, if I am audible and visible. Let me know in the chat box so that we may move ahead in today's session. Good morning, namaskar, jai hind. Chaliye shuru karte hain aaj ka session. Aaj do din ke current affairs dekhne hain. Kal ka current affairs shuru kiya tha hum logon ne. But because of some problems coming up upon the YouTube platform, we could not proceed ahead. So, अब आज हम 19th एंड 20th मई का कंबाइंड करंट अफेयर्स देखेंगे. आई एम अनाउंसिंग इट इन द बिगिनिंग ओनली. 19 और 20 मई कंबाइंड आज हम लोग देखने वाले हैं करंट अफेयर्स. तो चलिए लेट्स प्रोसीड अहेड इन टुडे सेशन. दिस इज डॉक्टर अनुराग, अ पैशनेट यूपीएससी मेंटर एंड एक्सपर्ट इन द फील्ड फॉर द पास्ट वन डिकेड इन ऑफलाइन मेंटरिंग, पास्ट 10 मंथ्स इन ऑनलाइन मेंटरिंग अपॉन द Unacademy प्लेटफॉर्म. In UPSC, I have appeared twice for the personality test, 4 attempts, 4 mains, 2 bar personality test, 2007 I missed by 2 marks. The final selection, I was there in the reserve list of UPSC. I have also worked as assistant commissioner of sales tax in the state services for 3 years before resigning from the service to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants. टेलीग्राम चैनल Unacademy _ अनुराग _ सिंह जुड़ जाइएगा इस सेशन के फ्री पीडीएफ के लिए एंड फर्दर अपडेट्स के लिए. और मैं एडवाइस करूंगा स्टूडेंट्स, डाउनलोड द Unacademy लर्निंग ऐप, सब्सक्राइब इधर अपॉन द प्लस और अपॉन द आइकनिक प्लेटफॉर्म. प्लस पे आपको मिलेगा लाइव क्लासेस, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज, मॉक टेस्ट एंड अनलिमिटेड एक्सेस टू ऑल दीज थिंग्स फ्रॉम टॉप एजुकेटर्स ऑफ द कंट्री जब तक आप सब्सक्राइब किए रहते हैं. एंड यू कैन अनलॉक एज मेनी बैच कोर्सेज पॉसिबल. एंड आइकनिक में कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स इन चार चीजों के अलावा. यू आर गोइंग टू गेट अ पर्सनल कोच इन आइकनिक मेंटरशिप अलॉन्ग विद इट पर्सनल गाइडेंस, टेस्ट एनालिसिस, एक्सपर्ट गाइडलाइंस, स्टडी मटेरियल एंड स्टडी प्लानर अलॉन्ग विद डेली डाउट क्लैरिफिकेशन एंड डेली मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस. यू कैन सी द टॉप एजुकेटर्स टेकिंग द प्लस कोर्सेज. एंड स्टूडेंट्स ये देखिए प्लान, 1 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर प्लान प्लस के और आइकनिक के. यू कैन पे द अमाउंट इन EMIs और as well installments and use referral code Anurag to get a 10% off. Also get my notes, booklets and PDF free of cost. Aap mere WhatsApp group pe jud jaiyega. You will not need anything else apart from NCERTs for your study. So you can see both the courses. Ye dekhi 10% off mil raha hai yahan pe. And students abhi ek combo pack subscription 26 May, 26th May tak ek offer chal raha hai. If you subscribe for combined GS plus optional subject plus pack या iconic plus optional plus pack अगर आप combine करके purchase करते हैं, you are going to get 25% off along with it 10% off using my referral code Anurag. So combo subscription पे 25% फिर 10%. You can see the new prices out here as compared to the old prices. लगभग 20,000 के आसपास का फर्क. 26th मई तक ये ऑफर वैलिड है. एंड स्टूडेंट्स एवरी वेडनेसडे न्यू बैच कोर्सेज आर गेटिंग लॉन्च फ्रॉम द बेस्ट एजुकेटर्स एंड द मेंटर्स अपॉन द Unacademy प्लेटफॉर्म. यू कैन ज्वाइन इट आफ्टर टेकिंग द प्लस सब्सक्रिप्शन. और ये देखिए फ्री टेस्ट सीरीज फॉर एवरीवन, Unacademy राइज, पाथफाइंडर एंड वर्ल्ड अफेयर्स. यूज रेफरल कोड अनुराग जस्ट टू सॉल्व दिस फ्री टेस्ट सीरीज एंड मेक योर सेल्फ अ वेरी यू कैन से make your preparation effective through solving the MCQs. तो ये Unacademy app पे मिलेगा आपको. और एंड लास्टली Unacademy combat every Sunday 11 AM. students ये इंडिया का सबसे बड़ा फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट है. एंड एवरी संडे 11 AM एनरोल एंड दिस क्या कहते हैं एनरोल यूजिंग द कोड अनुराग एंड पार्टिसिपेट एंड विन स्कॉलरशिप्स फ्रॉम इट. तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं आज का सेशन. आई होप ऑल ऑफ यू आर रेडी फॉर द सेशन. दिस इज माय प्रोफाइल लिंक, अनुराग IMS इज द प्रोफाइल लिंक, फॉलो कीजिए. एंड शाम को 7:30 बजे, 7:30 बजे एवरी डे वी आर सीइंग फिजिकल ज्योग्राफी सेशंस. यस, एंड टुमारो इज फ्राइडे,
ठीक है, ये देखिए 7:30 बजे अन अकेडमी ऐप के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस हैं, स्पेशल क्लासेस हैं, जरूर से जुड़िए और अपना कंसेप्ट क्लियर कीजिए फिजिकल ज्योग्राफी को लेकर। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं आज का सेशन। कल फ्राइडे है, कल मैं मॉर्निंग में अनाउंस करूंगा दैट द होल डे यूट्यूब पर कुछ 3-4 एक्स्ट्रा सेशंस होने वाले हैं मेरी तरफ से एंड आई वांट ऑल ऑफ यू टू बी प्रेजेंट। ओके, तो चलिए स्टूडेंट 19th मई का डेली करंट अफेयर्स एक्सप्रेस डिकोड इंटरलिंक अप्रोच एंड 360 डिग्री अप्रोच के साथ में चलिए देखते हैं आज सबसे पहला न्यूज। कल हम लोगों ने शुरू किया था, वी आर गोइंग टू सी इट। टेक आउट द एटलस स्टूडेंट्स, एटलस निकाल लीजिए, जीएस पेपर 1, 2, 3 मेंस का सिलेबस निकालिए एंड 2 नोटबुक्स निकालिए, 1 फॉर न्यूज, 1 फॉर एडिटोरियल एंड एडिटोरियल एंड आर्टिकल्स एंड 3-4 कलर के पेन निकालिए। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला न्यूज ये रहा आपकी स्क्रीन पर, कल भी ये न्यूज आया था, लाइव मिंट का ये न्यूज आया था एंड टुडे यू कैन सी लाइव मिंट का इसी में कंटिन्यूशन में एक नया न्यूज आया है। ठीक है, लाइव मिंट में ये क्या न्यूज आया था, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी IEA, ध्यान से सुनिएगा, इट हैज कॉल्ड फॉर शटिंग ऑफ न्यू फॉसिल फ्यूअल प्रोजेक्ट्स। जहां जहां हाइड्रोकार्बन्स यूज होंगे, कोल, क्रूड ऑयल, नेचुरल गैस, इसने कहा है दैट शट डाउन करना चाहिए अक्रॉस द वर्ल्ड द न्यू फॉसिल फ्यूअल प्रोजेक्ट्स। व्हाई हैज IEA गिवन दिस कॉल, बिकॉज इट इज सेइंग द वर्ल्ड शुड गो टू कार्बन न्यूट्रलिटी। कार्बन न्यूट्रलिटी भी डिस्कशन चल रहा है अप्रैल मंथ से ही, यस यू कैन सी इट हियर, कार्बन न्यूट्रलिटी। क्यों कार्बन न्यूट्रल होने की बात की जा रही है, व्हाई द वर्ल्ड एम्स टू बी कार्बन न्यूट्रल, कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस क्यों दिस क्या कहते हैं कम करने हैं हमें। सो कार्बन न्यूट्रलिटी कंसेप्ट हैज कम अप ओनली टू एंश्योर दैट ग्लोबल वार्मिंग इज रिड्यूस्ड। यस, ग्लोबल वार्मिंग इज रिड्यूस्ड, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग कॉज ही होता है स्टूडेंट्स ग्रीन हाउस गैस एमिशन से एंड वन ऑफ द मेजर ग्रीन हाउस गैस इज कार्बन डाइऑक्साइड। ये देखिए, यस, नमस्कार नमस्कार स्टूडेंट्स। तो ये देखिए पहला न्यूज, हाइड्रोकार्बन्स फॉसिल फ्यूल प्रोजेक्ट स्टॉप किए जाए, कार्बन न्यूट्रल सारे कंट्रीज हो जाए, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड अ मेजर ग्रीन हाउस गैस कॉजेज ग्लोबल वार्मिंग। और ग्लोबल वार्मिंग कितना एक्सपेक्टेड किया जा रहा है, 1.5 डिग्री सेल्सियस ये टेम्परेचर रेज हो जाएंगे बाय द टर्न ऑफ दिस सेंचुरी, यानी 2100 तक ये टेम्परेचर इतने रेज हो जाएंगे अक्रॉस द वर्ल्ड। अब इसको यहीं तक सीमित रखना है, वी हैव टू स्टॉप दिस टेम्परेचर राइज ओनली टू दिस एक्सटेंट। अगर 1.5 डिग्री सेल्सियस के ऊपर टेम्परेचर राइज हो गया बाय द टर्न ऑफ दिस सेंचुरी, दैट इज 2 डिग्री सेल्सियस का एक्सपेक्टेशंस किया जा रहा है, then massive disasters will come up across the world. Yes, massive disasters. This is the reason IEA is saying 2050 तक अगर आपको net zero emissions करना है carbon emissions, 2050, yes, carbon neutrality के target 2050 सारे countries रख रहे हैं, तो आपको आज ही fossil fuel projects बंद करने पड़ेंगे, तब जाके 2050 तक यू विल अचीव कार्बन न्यूट्रलिटी। व्हाट इज कार्बन न्यूट्रलिटी, नेट जीरो कार्बन एमिशंस। व्हाट इज नेट जीरो कार्बन एमिशंस, जितना आप एमिट कर रहे हैं कार्बन एमिशंस उतना आप अब्सॉर्ब भी कर रहे हैं, ठीक है, इन द कंट्री। यस, तो हैव अ लुक, एमिशंस फ्रॉम इंडस्ट्रीज, एमिशंस फ्रॉम ऑटोमोबाइल्स, ठीक है, और अब्सॉर्प्शन कैसे हो रहा है वाया दिस फॉरेस्ट, ये देखिए, या दिस फॉरेस्ट में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गेट्स अब्सॉर्ब बाय द प्लांट्स फॉर फोटोसिंथेसिस, या एक और तरीका जियोलॉजिकल सिक्वेस्ट्रेशन, उसको ट्रैप करके और रॉक्स में स्टोर करना, ये देखिए अलग अलग तरीके हैं। अल्टीमेटली इसका मतलब है जितना आप एमिट कर रहे हो उतना अब्सॉर्ब कर रहे हो, एज अ होल कंट्री योर नेट एमिशन शुड बी जीरो, ठीक है। तो ये बस इतना ही न्यूज आया है एंड देखिए आज का न्यूज है ये, इसमें देखिए ऑस्ट्रेलिया जापान स्नब कॉल टू स्टॉप फॉसिल फ्यूल इन्वेस्टमेंट्स। ऑस्ट्रेलिया एंड जापान ने क्रिटिसाइज किया है इस स्टेप को, कहा है कि ये क्या चल रहा है, ठीक है, ये क्या चल रहा है, क्यों हमें फॉसिल फ्यूल प्रोजेक्ट्स हमें जीरो करने की बात की जा रही है। दे आर सेइंग दैट हमारे पास ऑल्टरनेट पॉलिसी है, नेट जीरो अचीव करना है हम लोग अचीव कर लेंगे। सो डोंट यू थिंक दिस इज द कंट्रीज which are going ahead with the fossil fuel investments, they pose a big danger to the global warming. Yes,
ऑस्ट्रेलिया एंड जापान। ऑस्ट्रेलिया में बता दूं स्टूडेंट्स, आज की तारीख का सबसे बड़ा कोल एक्सपोर्टर है वर्ल्ड का। अच्छे खासे कोल एक्सपोर्ट्स ऑस्ट्रेलिया से ही निकलते हैं, एंड दैट टू ऑस्ट्रेलिया हैज एंथ्रासाइट कोल, एज ऑल ऑफ यू नो। ये देखिए, सो दिस कंप्लीट न्यूज, कल का ये आईईए का न्यूज है और आज ऑस्ट्रेलिया और जापान की तरफ से ये मैसेज दिया जा रहा है। दिस मैसेज इज नॉट अ गुड मैसेज फॉर दिस, क्या कहते हैं, द पीपल हु आर फाइटिंग अगेंस्ट ग्लोबल वार्मिंग। ये इररेस्पॉन्सिबल बिहेवियर शो कर रहा है कंट्रीज का। अब आप बोलिएगा कि सर यहां से न्यूज क्या उठाना है, व्हाट इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम दिस न्यूज। ठीक है, व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज आईईए एज ऑर्गेनाइजेशन। यस, ये देखिए, दिस क्या कहते हैं, आईईए इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, ये देखिए ऑर्गेनाइजेशन को। ठीक है, आईईए वॉज फॉर्म्ड इन 1973-74। ठीक है, आफ्टर ओपेक कंट्रीज ने, ओपेक कंट्रीज जो सऊदी अरब बेल्ट में है, अरेबियन बेल्ट में है, वेस्ट एशिया में है, उन लोगों ने रोक दिया था तेल का सप्लाई। किसे रोक दिया था? वेस्टर्न कंट्रीज को। और उसी समय आईईए बनाया गया था। इट वॉज जस्ट मेड टू एंश्योर ऑयल सिक्योरिटी टू द वेस्टर्न नेशंस, दैट्स इट। ये पहला न्यूज है, ठीक है, वेस्टर्न नेशंस को ऑयल सिक्योरिटी। एंड मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं हमेशा बोलूंगा, दोनों दिन का न्यूज कवर हो रहा है आज, ध्यान सुनिएगा। ऑयल सिक्योरिटी एंश्योर करने के लिए ग्रुप बनाया गया था, लेकिन आज ये ग्रुप इसके फंक्शन डाइवर्सिफाई हो गए। नाउ दिस इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी इज नॉट ओनली फाइटिंग फॉर ऑयल सिक्योरिटी, इट्स फाइटिंग फॉर ग्रीन एनर्जी। डू यू एग्री? लेट मी नो इन द चैट बॉक्स। ग्रीन एनर्जी की बात की कर रहा है ये आईईए। डोंट डोंट बी सरप्राइज्ड इफ यू गेट दिस, क्या कहते हैं, कि आईईए कल को चलकर डाइवर्सिफाई कर ले अपने फंक्शंस को। यस, ठीक है, नेट जीरो, नेट जीरो के लिए कंट्रीज तैयार हैं, ध्यान दीजिएगा। टारगेट नेट जीरो है 2050 तक, लेकिन रास्ते अलग अलग हैं। आईईए ये कह रहा है कि कोयला और क्रूड ऑयल पे पूरा नया इन्वेस्टमेंट बंद कीजिए, नए प्रोजेक्ट बंद कीजिए। जापान और ऑस्ट्रेलिया कह रहे हैं या दूसरे कंट्रीज कह रहे हैं, नहीं, हम फॉसिल फ्यूल इन्वेस्टमेंट्स करेंगे। ठीक है, कौन होता है कोई हमें बताने वाला? ठीक है, हाँ, हम उसको जो कार्बन एमिशंस होंगे उसको ट्रैप करने का तरीका निकालेंगे, दैट्स इट। आर यू गेटिंग द पॉइंट? दिस द टारगेट इज नॉट द प्रॉब्लम, द वे आउट इज द प्रॉब्लम, दैट्स इट। ठीक है, टारगेट को लेकर कभी कोई समस्या रही ही नहीं। तो ये देखिए पहला न्यूज। अब आप बोलिएगा सर यहां से और क्या आ सकता है? यहां से यही आ सकता है, आईईए एक बहुत ही क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशन है एट प्रेजेंट, एंड ये दो रिपोर्ट्स निकालता है, वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक एवरी ईयर। ये देखिए, ये वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक, व्हाट इज द रिपोर्ट अबाउट? जनवरी में ये हर साल पब्लिश होता है। व्हाट इज दिस रिपोर्ट अबाउट? वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक टेक्स आउट द रिपोर्ट ऑफ फॉसिल फ्यूअल्स में, कौन सी कंट्रीज कितना डिपेंडेंट है, एंड ग्रीन एनर्जी। ये बताता है ये रिपोर्ट दैट विच विच कंट्रीज आर ट्रांजिशनिंग टू ग्रीन एनर्जी, कौन से देश ग्रीन एनर्जी की तरफ ट्रांजिशन कर रहे हैं, सोलार, विंड, और कौन से देश अभी भी फॉसिल फ्यूल पर डिपेंडेंट हैं। ठीक है, यस, नमस्कार नमस्कार स्टूडेंट्स। और ये देखिए सेकंड रिपोर्ट ये निकालता है, ग्लोबल कार्बन डाइऑक्साइड रिपोर्ट। इन शॉर्ट ये कार्बन एमिशंस रिपोर्ट निकालता है, ये देखिए। सो प्रीलिम्स क्वेश्चन कैन विल अराइज आईईए, आई एम पर्सनली आई एम एक्सपेक्टिंग अ क्वेश्चन फ्रॉम IEA दिस ईयर इन द प्रीलिम्स। वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक, ग्लोबल कार्बन डाइऑक्साइड रिपोर्ट, बोथ रिपोर्ट्स आर पब्लिश्ड बाय IEA, एंड इंडिया इज नॉट अ मेंबर ऑफ दिस, इंडिया इज अ एसोसिएट मेंबर। ये देखिए, इंडिया एक एसोसिएट मेंबर है, इंडिया एक फुल टाइम मेंबर नहीं है, ये सबसे बड़ी बात है स्टूडेंट्स, इस चीज को नोट कीजिएगा। ठीक है, आई सपोज स्टूडेंट्स दिस टॉपिक इज प्रिटी क्लियर, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट ये न्यूज। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाएं, अगला टॉपिक, ये प्रीलिम्स के लिए केवल सफिशियंट है। ठीक है, और अगर डीकोड इंटरलिंक अप्रोच देखिएगा तो मेंस में कहां लिंक कर सकते हैं इस न्यूज को, कार्बन न्यूट्रलिटी, क्लाइमेट चेंज पर अगर कोई भी एसे आ गया, कोई क्वेश्चन आ गया, डोंट फॉरगेट टू राइट 20 वर्ड्स फ्रॉम हियर। रिसेंटली 20 वर्ड्स क्या रहेंगे यहां से, रिसेंटली आईईए कॉल्ड फॉर अ हॉल्ट या स्टॉपिंग ऑफ
investments in fossil fuels, investments in fossil fuels to achieve carbon neutrality. बस इतना देखिए, इसी को decode interlink approach कहते हैं कि आपको कोई टॉपिक आ रहा है न्यूज में से उठाना है 20 words, that's it. To achieve carbon neutrality. And prelims के लिए 360 degree approach, IEA का function, IEA का establishment, IEA के reports जो मैंने आज पढ़ाया आपको. आइए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट. सेकेंड न्यूज आज का, कोलंबो पोर्ट सिटी प्रोजेक्ट. श्रीलंका चाइना बैक्ड टैक्स हेवन क्लियर्स फाइनल हर्डल. चाइना ने, चाइना का सपोर्ट श्रीलंका के कोलंबो पोर्ट सिटी प्रोजेक्ट के लिए. चाइना फंडेड टैक्स फ्री एनक्लेव. ये देखिए टैक्स हेवन है, क्यों? वहां पे टैक्सेस जीरो है, नेट टैक्सेस जो लिए जा रहे हैं जीरो है. यस, ये सबसे बड़ा फॉरेन इन्वेस्टमेंट है श्रीलंका में. ये देखिए द लार्जेस्ट सिंगल फॉरेन इन्वेस्टमेंट इन श्रीलंका. और ये श्रीलंका का ये पोर्ट सिटी प्रोजेक्ट जो चल रहा है, ठीक है, कोलंबो पोर्ट सिटी इकोनॉमिक कमीशन. ये देखिए ये दुबई और सिंगापुर के समकक्ष, पैरेलल टू दुबई एंड सिंगापुर इट एस्टैब्लिश द कोलंबो पोर्ट सिटी. इज दिस द बिगेस्ट, वन ऑफ द बिगेस्ट foreign investments in any of the countries in South Asia? Yes. ये one of the biggest foreign investments हैं किसी भी, जिसका कहते हैं किसी भी country का South Asia में, Colombo Port City Project. अब आप बोलेंगे दुबई और सिंगापुर के पैरल खड़ा कर देगा? Yes. दुबई कहां पे? UAE, West Asia. सिंगापुर कहां पे? South East Asia. और बीच में Colombo Port City. अब आप बोलेगा ठीक है सर, ये क्या श्रीलंका टैक्स हेवन है? श्रीलंका टैक्स हेवन नहीं है. श्रीलंका के अंदर ये कोलंबो पोर्ट सिटी, ये चाइना का रीजन है, चाइना का एरिया है, और इस जगह पे नो टैक्सेस, कोई टैक्सेस नहीं दिए जाएंगे, जैसा कि इंडिया में स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में होता है. SEZ सुना है आपने? वैसे यहां पे कोलंबो पोर्ट सिटी. इन शॉर्ट, टू मेक इट अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन ऑफ इन्वेस्टमेंट्स. डू यू एग्री? Attractive destination for investment. All this is being ensured to make it attractive destination for companies and investments. ये देखिए. Why China is doing this? अरे भाई आपको पहले ही पता है, Belt and Road Project उसी के तहत ये बनाया जा रहा है. Belt and Road Initiative, you don't know? Let me know. Belt and Road Initiative, do you know? All of you students, tell me. चाइना ये क्यों कर रहा है? चाइना को रिटर्न्स मिलेंगे इन्वेस्टमेंट पे, दैट्स इट. ठीक है, चाइना को रिटर्न्स मिलेंगे, दैट्स इट. यहां पे चाइना ने इन्वेस्टमेंट किया है, ये एक एनक्लेव है, ठीक है, और यहां पे चाइना पैसा लगा रहा है, और इसी को लेकर अभी कोर्ट में भी केस गया था, सुप्रीम कोर्ट में. ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में केस गया था श्रीलंका के सुप्रीम कोर्ट में. ये देखिए दैट क्या ये प्रोजेक्ट कैसा है, ये जमीन किसकी होगी. ठीक है, अल्टीमेटली कहा जा रहा है दैट दिस एंड क्या सी में से जमीन रिक्लेम किया गया? यस, द सम लैंड हैज बीन रिक्लेम्ड फ्रॉम द सी. ये देखिए, ठीक है, एंड अल्टीमेटली दिस इस जगह पे चाइनीज इकोनॉमी यहां डेवलप करेगी. ठीक है, बट पॉलिटिकली इट विल बी अ पार्ट ऑफ श्रीलंका, कहा जा रहा है अभी. ये देखिए, अब आप बोलेगा सर चाइना का कंसेप्ट क्या, बता दीजिए बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव. अरे बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, चाइना कह रहा है हम इन्वेस्टमेंट्स करेंगे. कहाँ इन्वेस्टमेंट्स करेंगे? पूरे वर्ल्ड में. ठीक है, टिल यूरोप, कहा जा रहा है. ओके, व्हाट इज दिस? वन बेल्ट वन रोड. ये देखिए, इसी को बेल्ट एंड रोड आज कहा गया, वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव. चाइना का एम है शंघाई, ठीक है, चाइना का एम है बीजिंग, सुनिएगा, चाइना का एम है हांगकांग से लेकर लंदन तक का पूरा कॉरिडोर डेवलप करना. लंदन, इटली, मींस यूरोप तक पूरा कनेक्टिविटी एंश्योर करना. बाबरी का सर क्यों कर रहा है चाइना ऐसा? तो ये बताइए स्टूडेंट्स, इंडिया क्यों करता है? ध्यान दीजिएगा, मैं इसलिए कंपेयर करूं ताकि आपको समझ में आ जाए. व्हाई डज इंडिया गो टू डेवलप ग्वादर, सॉरी दिस चाबहार पोर्ट इन ईरान? चाबहार पोर्ट क्यों डेवलप किया इंडिया ने? इसका क्या आंसर आपके पास? आप बताइए मुझे.
क्या अफगानिस्तान को हेल्प करने के लिए, क्या ईरान को हेल्प करने के लिए, एंड क्या ये एक इन्वेस्टमेंट इंडिया की तरफ से, क्या इस पर रिटर्न्स आएंगे? यस, चाइना ने क्यों डेवलप किया ग्वादर पोर्ट पाकिस्तान का? सेम वे, सेम थिंग। ठीक है भाई, इन्वेस्टमेंट्स होता है, इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या है? इट विल गिव ऑफ रिटर्न्स टू द कंपनी, दैट्स इट। ठीक है, अब ये अब आप बोलेंगे सर अदानी या अंबानी ग्रुप क्यों इन्वेस्ट करता है कहीं पे? पैसे आएंगे वापस, दैट्स इट। ठीक है, सो आउट हियर सी पोर्ट कनेक्टिविटी, टेल मी वन थिंग, आज की तारीख में कनेक्टिविटी क्या यही नॉर्म है डेवलपमेंट का? टेल मी, टेल मी, एक एग्जांपल दे दीजिए मुझे जहां कनेक्टिविटी नहीं और वो जगह डेवलप कर गया। नॉट एट ऑल इन दिस वर्ल्ड, लेट मी टेल यू। सबसे बड़ा पॉइंट है कनेक्टिविटी के बिना। आप मैं आपको लिंक दिखा सकता हूं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया आज भी अंडर डेवलप्ड है ऑल बिकॉज ऑफ लैक ऑफ कनेक्टिविटी। लद्दाख बेल्ट अंडर डेवलप्ड है बिकॉज ऑफ लैक ऑफ कनेक्टिविटी। एन नंबर ऑफ एग्जांपल्स हैं। आप यूएस यूरोप चले जाइए, वहां के सीपोर्ट्स देखिए, ऑल बिकॉज, मैं आपको बता रहा हूं यूरोप का एक एग्जांपल, रॉटरडैम सीपोर्ट। रॉटरडैम सीपोर्ट सुना है आपने? नीदरलैंड्स, मार्क कर लीजिएगा, रॉटरडैम सीपोर्ट नीदरलैंड्स, बिकॉज इट इज द बिगेस्ट सीपोर्ट ऑफ द वर्ल्ड। ठीक है, ये सबसे ज्यादा कार्गो हैंडल करता है वर्ल्ड में, रॉटरडैम सीपोर्ट, रिवर राइन के ऊपर है। और मैं बता दूं इसी वजह से यूरोप डेवलप किया है, रॉटरडैम इज द कोर सेंटर अट्रैक्शन का। ठीक है, एक्सपोर्टिंग इंपोर्टिंग द गुड्स फ्रॉम यूरोप, दैट्स इट। यही तो वजह, आप ये बताइए, कनेक्टिविटी ही तो एक वजह थी जिससे चाइना आज वर्ल्ड पे सप्लाई चेन में कैप्चर किया हुआ है। टेल मी वन थिंग, सप्लाई चेन, हैव यू हर्ड द वर्ड? बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट, ये देखिए सप्लाई चेन। तो ये देखिए क्लासिकल एग्जांपल चाइना, व्हाई इज इट एट द टॉप ऑफ द वर्ल्ड टुडे? चाइना के पास अपने सीपोर्ट्स हैं पूरे रास्ते भर में, राइट फ्रॉम शंघाई टिल अफ्रीका, राइट फ्रॉम शंघाई, जीबूटी में आ गया सीपोर्ट, दिस बगामोयो सीपोर्ट इन तंजानिया, उसके अलावा शेचल्स, हर जगह, उसके अलावा सितवे, चितगांव। ठीक है, हर जगह चाइना ने अपने रीजन्स डेवलप कर दिए, दैट्स इट। तो व्हाई इज चाइना डूइंग दिस? आई होप यू गॉट द आंसर। और एक और बड़ा फैक्टर है, एक और बड़ा फैक्टर है, हैव यू हर्ड ऑफ दिस अप्रोच, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, टेल मी। बेल्ट एंड रोड के अलावा स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, यस। अब जब दिस इस रीजन में जब चाइना के कंपनीज आएंगी तो क्या उसकी सिक्योरिटी के लिए नेवी आएगी? एंड नेवी का मतलब होगा एनसर्कलिंग ऑफ इंडिया विल बी डन बाई चाइना। ये देखिए, देखिए भाई मैं बता दूं आपको, इंडिया इंडिया कनेक्टिविटी में पैसे लगा रहा है, लेकिन इंडिया ने लगाया इस बार नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, लेकिन इंडिया के पास पैसे की सख्त कमी है एज कंपेयर टू चाइना। चाइना हैज मैसिव मनी, ठीक है, चाइना ने, चाइना की पॉलिसीज ऐसी रही हैं जिससे उसने पैसे अच्छे खासे अर्न किए हैं, उसने री इन्वेस्ट किया है बैक इन टू द दिस इंफ्रास्ट्रक्चर। ठीक है, तो ये देखिए, क्या ये न्यूज आपको समझ में आ रहा है? ये न्यूज कहां पे लिंक करोगे? अब लेकिन सर ये न्यूज कहां लिंक करेंगे, आइए देखते हैं। जीएस पेपर टू का एक टॉपिक है सिलेबस का, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड, सुना है आपने, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड रिलेशंस, क्या ये इंडिया के लिए इरिटेंट का काम करेगा? कोलंबो पोर्ट सिटी इरिटेंट, ये देखिए, इरिटेंट, डू यू एग्री? इंडिया श्रीलंका रिलेशंस में अब ये चाइना फैक्टर आ गया, ये देखिए, सीधे साधा एक टॉपिक है यहाँ पे, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड चैलेंजेस, चैलेंजेस में एक बड़ा चैलेंज है चाइना की एंट्री, ये देखिए चैलेंजेस इन इंडिया श्रीलंका रिलेशंस, मैंने ये अटैच किया हुआ पीडीएफ, ये देखिए यहाँ पे, इसमें चाइना फैक्टर देख रहे हैं आप। पहले चाइना ने केवल हम्बन तोता में इन्वेस्ट किया था, हम्बन तोता सी पोर्ट याद है? टेल मी, अब कोलंबो पोर्ट सिटी, ये देखिए, एग्री कर रहे हैं स्टूडेंट्स? टेल मी, सब्सक्रिप्शन पे कुछ भी डाउट से आप मुझे मैसेज से पुट कीजिए, टेलीग्राम पे मैं आंसर करूंगा। चाइना फैक्टर, आई होप यू आर गेटिंग द पॉइंट, ठीक है, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड चाइना फैक्टर, चाइना हर जगह आ चुका है, नेपाल इंडिया रिलेशंस, इंडिया बांग्लादेश रिलेशंस, इंडिया श्रीलंका रिलेशंस,
ठीक है, हर जगह चाइना फैक्टर रोल प्ले करने की कोशिश। क्लियर? सो आई होप यू गॉट द पॉइंट। डी कोड इंटरलिंक अप्रोच इन द सिलेबस इंडिया एंड इट्स नेबरहुड। एनी क्वेश्चन कम्स फ्रॉम जीएस पेपर टू, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड या इंडिया श्रीलंका रिलेशंस, चैलेंजेस में चाइना फैक्टर, कोलंबो पोर्ट सिटी, दैट्स इट। आइए तीसरा न्यूज देखते हैं, साइक्लोन तौते का। ये देखिए डिस्ट्रक्शन, कल का ही न्यूज है, 13 डेड, ठीक है, गुजरात, 90 मिसिंग फ्रॉम अ बार्ज। ये देखिए 7 पीपल डेड इन गुजरात, साइक्लोनिक स्टॉर्म, ठीक है, कल का ही न्यूज है ये। मैंने कहा पहले भी 19 एंड 20 बोथ डे न्यूज वी आर कवरिंग अप टुडे, क्योंकि कल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर कुछ प्रॉब्लम्स हुई थी। ये देखिए 26 बॉडीज रिकवर्ड फ्रॉम बार्ज ऑफ मुंबई, 49 रिमेन मिसिंग। ये देखिए इसका क्रक्स ऑफ द न्यूज, व्हाट डू यू नीड इन क्रक्स फ्रॉम हेयर, टेल मी 20 वर्ड्स। चैलेंजेस मैंने बता तो दिया, चैलेंजेस आएगा इंडिया श्रीलंका रिलेशंस में। रिसेंटली कोलंबो पोर्ट सिटी प्रोजेक्ट इनिशिएटेड इन श्रीलंका मे एक्ट एज अ इरिटेंट इन इंडिया श्रीलंका रिलेशन, 20 वर्ड्स, ठीक है। बार्ज का मतलब बता रहे हैं, ये देखिए, ये देखिए, बार्जेस आर ट्रांसपोर्ट, अ बोट यूज फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स, जिसका बॉटम फ्लैट बॉटम होता है। ये देखिए फ्लैट बॉटम्ड बोट, ये देखिए, एंड इट इज ओपन फ्रॉम अबव, ये देख रहे हैं आप, इट्स अ फ्लैट बॉटम्ड बोट, ओपन फ्रॉम अबव, ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल होता है, बहुत कॉमन है डेवलपिंग कंट्रीज में। डू यू एग्री? डेवलपिंग कंट्रीज में बहुत कॉमन होते हैं बार्ज, ये देखिए, ठीक है। अब बताइए क्या ये बहुत ज्यादा वल्नरेबल है, टेल मी, इज इट मोर वल्नरेबल टू द साइक्लोन्स, टेल मी इन द चैट बॉक्स। ये देखिए बहुत वल्नरेबल, साइक्लोन आएगा उठा के ले जाएगा यहां से, ठीक है, प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देगा। ये देखिए, एंड दिस इज वाई द पीपल ऑफ आउट हेयर, इनको रेस्क्यू करना बहुत जरूरी है, रेस्क्यू करना, नहीं तो प्रॉब्लम्स हो जाएंगी इस जगह पे। और यही वजह है स्टूडेंट्स दैट ये देखिए, दिस क्या कहते हैं, इसके लिए बार्ज से देखिए 26 बॉडीज रिकवर्ड फ्रॉम द बार्ज ऑफ मुंबई, ठीक है, 49 रिमेन मिसिंग, ये आज का न्यूज है। ये देखिए बहुत परेशानी हो जाती है, जो भी शिप्स होते हैं इन द सी, एक नया साइक्लोनिक स्टॉर्म डेवलप कर रहा है बे ऑफ बंगाल में, सुना है आपने, आज का न्यूज है, मॉर्निंग का, आज का मॉर्निंग का न्यूज है, न्यू साइक्लोनिक स्टॉर्म इज डेवलपिंग इन बे ऑफ बंगाल, मे हिट बंगाल ओडिशा कोस्ट बाय 26th मे, बंगाल ओडिशा कोस्ट 26 मई को हिट करेगा कहा जा रहा है। आज सुबह सुबह ऑनलाइन न्यूज आया, कल तक आ जाएगा इसमें, देखिएगा, ठीक है। एक ट्रॉपिकल डिप्रेशन, उसी से आगे स्टॉर्म में कन्वर्ट होगा, ठीक है, डिस्टरबेंस में क्रिएट होगा, और फिर जाकर स्टॉर्म एंड साइक्लोनिक स्टॉर्म जाके बनेगा, ठीक है। आइए स्टूडेंट्स, तो ये देखिए, अब इस पे आप बोलेगा ठीक है सर, ये न्यूज तो आया था सर, इसमें क्या नया है? ये देखिए कल का एक छोटा सा आर्टिकल है, स्टॉर्मी स्टार्ट, ठीक है, स्टॉर्मी स्टार्ट का मतलब क्या है, इस बार का जो मॉनसून सीजन है उसका स्टॉर्मी स्टार्ट हुआ साइक्लोन तौते से, ठीक है। अब यहां क्या लिखा, व्हाट इज रिटन इन दिस स्मॉल आर्टिकल ऑफ यस्टरडे द हिंदू, ये इसमें लिखा हुआ है दैट, देखिए बहुत अच्छे शब्द हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट, इज दिस अ कंसेप्ट विच इंडिया फॉलोज, यस, डिजास्टर मैनेजमेंट, इंडिया ने एक एक्ट पास किया था, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005, ठीक है, फोकस बहुत कुछ फोकस है इसमें एनडीएमए में, प्रिवेंशन एंड प्रिपेयर्डनेस पे, प्रिवेंशन ऑफ द डिजास्टर एंड प्रिपेयर्डनेस फॉर द डिजास्टर, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए प्रिवेंशन एंड प्रिपेयर्डनेस, यानी कि जब डिजास्टर आ रहा है उसके पहले से तैयारी शुरू हो जाती है, प्रिवेंट करने के लिए, प्रिपेयर करने के लिए अपने आप को, दैट्स इट। और यहां लिखा हुआ है, कुछ शब्द लिखे हुए हैं डिजास्टर मैनेजमेंट में, आप ये शब्द डाल सकते हैं, जीएस पेपर 3 डिजास्टर मैनेजमेंट इफ एनी क्वेश्चन कम्स, देखिए यहां लिखा हुआ है, एक्यूरेट फोरकास्ट एंड रेजिलियंस बिल्डिंग होल्ड्स द की टू हैंडलिंग साइक्लोन्स, एक्यूरेट फोरकास्टिंग, डू यू एग्री इट्स द नीड ऑफ द आवर इन साइक्लोन्स, एक्यूरेट फोरकास्टिंग, ये देखिए पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, रेजिलियंस बिल्डिंग, रेजिलियंस मीन्स कितनी जल्दी आप कम बैक करते हैं आफ्टर द साइक्लोन, कितनी जल्दी वहां के लोकल्स कम बैक करते हैं आफ्टर द साइक्लोन, ये देखिए
वेरी गुड वर्ड्स, एक्यूरेट फोरकास्टिंग ऑफ वेदर एंड रेजिलियंस बिल्डिंग इज द की. यू कैन राइट इट इन द कंक्लूजन ऑफ एनी डिजास्टर मैनेजमेंट. अगर साइक्लोन्स के ऊपर कुछ आया, राइट इट इन द कंक्लूजन. बहुत अच्छा शब्द है, बहुत अच्छे फ्रेजेस हैं. ठीक है, और कुछ लिखा हुआ स्टूडेंट्स यहाँ पे? समथिंग एल्स इज रिटन. ठीक है, हैव अ लुक. क्या अरेबियन सी में लगातार 3 साल से साइक्लोन्स आ रहे हैं? लास्ट 3 ईयर्स कंटिन्यूअस साइक्लोन्स इन द मंथ ऑफ मे इन अरेबियन सी. एंड आर दे पासिंग ऑफ नियर मुंबई? टेल मी, आर दे पासिंग ऑफ नियर मुंबई? इज मुंबई द फाइनेंशियल कैपिटल? इज मुंबई द फाइनेंशियल कैपिटल? ये देखिए. तो टेल मी स्टूडेंट्स, क्या हमें रेडी करना पड़ेगा अपने आप को मुंबई को सेव करने के लिए? क्योंकि कहा जा रहा है दैट पहले निसर्ग लास्ट ईयर, ठीक है, ठीक है, और इस बार साइक्लोन तौते, ठीक है, मुंबई के आसपास आए लेकिन स्ट्राइक नहीं किया एग्जैक्टली मुंबई पे. लैंडफॉल अगर मुंबई पे हो गया किसी साइक्लोन का तो बहुत बड़ा डिजास्टर होगा. एंड दिस इज द रीजन व्हाई दिस आर्टिकल इज सेइंग दैट वी शुड गेट रेडी. अरेबियन सी में जिस हिसाब से साइक्लोन्स आ रहे हैं पर ईयर, डोंट बी सरप्राइज्ड इफ एवर नेक्स्ट ईयर आल्सो इट कम्स अप एंड द इंटेंसिटी गोज ऑन इंक्रीजिंग. और इसीलिए यहां लिखा हुआ है दैट हमें रेडी करना पड़ेगा अपने आप को एक्यूरेट फोरकास्ट और रिजिलियंस बिल्डिंग के साथ में, तभी जाकर मुंबई या उसके आसपास के रीजन्स जहां पे हेवी हेवी पॉपुलेशन प्रेशर है उसे सेव किया जा सकेगा. ये देखिए, इट्स द नीड ऑफ द आवर. एंड समथिंग एक्स्ट्रा इज रिटन. तो यहां से क्या निकालना है आपको? डिजास्टर मैनेजमेंट इन साइक्लोन्स, टू थिंग्स नीडेड, एक्यूरेट फोरकास्टिंग, रेजिलियंस बिल्डिंग. पहला पॉइंट हो गया. सेकेंड पॉइंट, वी हैव टू गेट रेडी टू सेव मुंबई बिकॉज एवरी ईयर अरेबियन सी इज गिविंग ऑफ साइक्लोन्स. ठीक है, एंड आगे क्या लिखा हुआ? लास्ट ईयर इंडिया ने कुछ और भी साइक्लोन मैनेजमेंट, साइक्लोन सिस्टम में कुछ चेंजेस किए. लास्ट ईयर इंडियन मेटीरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट, इसी आर्टिकल में लिखा हुआ है, लॉन्च्ड एन इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम. इंपैक्ट बेस्ड, ये देखिए, इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इंपैक्ट बेस्ड? तो किसी साइक्लोन का किसी स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट पे या स्टेट पे या विलेज पे या सिटी पे कितना इंपैक्ट पड़ेगा, ये देखिए. इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम इज अ बेटर टूल विच इनकॉर्पोरेट्स, विच टेल्स कि कौन सा जिला कौन सा राज्य ज्यादा इफेक्ट होगा डिपेंडिंग अपॉन पॉपुलेशन. ये देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर ये देखिए, एंड सेटलमेंट्स ये देखिए. क्या ये बेटर टूल है? ये देखिए, पॉपुलेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड हर्ड सेटलमेंट्स, इंपैक्ट बेस्ड टूल. इट शोज द रियल पिक्चर कि सेम साइक्लोन अलग अलग जगहों पे क्या इंपैक्ट डाल सकता है डिपेंडिंग अपॉन पॉपुलेशन, डिपेंडिंग अपॉन इंफ्रास्ट्रक्चर, डिपेंडिंग अपॉन सेटलमेंट्स. और यही वजह है अगर ये इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम जो लास्ट ईयर लॉन्च किया गया, इट विल हेल्प अस अवॉइड द लॉस ऑफ लाइफ अक्रॉस द कंट्री. एग्री कर रहे हैं? अवॉइड द लॉस ऑफ लाइफ. ये देखिए, बस दैट्स इट. एम यही है कि वो साइक्लोन अगर इस शहर पे, इस गांव पे, इस जिले में, इस राज्य में, इस स्टेट, ये डिस्ट्रिक्ट, ये सिटी, ये विलेज स्ट्राइक करेगा तो अलग अलग इंपैक्ट्स आ सकते हैं. दैट्स इट. सो इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम इज अ न्यू टेक्नोलॉजी, इज अ न्यू कंसेप्ट. अब ये सवाल, अब ये कहां लिंक करोगे? वहीं साइक्लोन्स पे. अगर कुछ भी सवाल आया, एनी क्वेश्चन ओवर साइक्लोन्स, कंक्लूजन लास्ट 20 वर्ड्स. रिसेंटली या लास्ट ईयर द IMD इंडियन मेटीरोलॉजिकल डिपार्टमेंट लॉन्च्ड अ इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम. ये देखिए, बस इतना 20 वर्ड्स लिखिएगा, मैसिव मार्क्स, प्लस 1 प्लस 2 नंबर राइज कर जाएंगे आपके मेन्स में. दैट्स इट. डिजास्टर मैनेजमेंट डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं, लेट मी टेल यू, 2 से 3 सवाल हर साल. ठीक है, सवाल ये भी आ सकता है, क्या कहते हैं, रीसेंट डेवलपमेंट्स इन डिजास्टर मैनेजमेंट इन इंडिया,
ये आ सकता है क्वेश्चन, रीसेंट डेवलपमेंट्स इन डिजास्टर मैनेजमेंट इन इंडिया। देखिए रीसेंट डेवलपमेंट्स, तो क्या रीसेंट डेवलपमेंट में ये भी है स्टूडेंट्स, ये बताइए, इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम। ये देखिए इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम, ये देखिए, या साइक्लोन्स पे सवाल आ सकता है, साइक्लोन्स आर बिग डिजास्टर्स, हाउ टू काउंटर देम, या हाउ टू काउंटर द इंपैक्ट, मिटिगेट द इंपैक्ट, उसमें ये जरूर लिखिएगा इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम डेवलप किया गया है। दैट्स इट। सो अल्टीमेटली जीएस पेपर वन ज्योग्राफी, दिस न्यूज कैन बी लिंक्ड, जीएस पेपर थ्री डिजास्टर मैनेजमेंट, दिस न्यूज कैन बी लिंक्ड, द सेम न्यूज। क्या है न्यूज में, यहां से क्या निकाला आपने, एक्यूरेट फोरकास्टिंग, रिजिलियंस बिल्डिंग, ठीक है, एंड इंपैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम, दैट्स इट। चलिए आगे बढ़ चले हम लोग, ठीक है, इतना काफी है यहां से, ठीक है, आगे बढ़ चले हम लोग अगले न्यूज की तरफ, फोर्थ न्यूज, G20 एंड कोविड में पेटेंट वेवर वैक्सीन का, ग्रुप ऑफ 20, डू यू नो अबाउट द ग्रुप ऑफ 20 कंट्रीज, G20 वर्ल्ड के मेजर इकोनॉमीज, यस, वर्ल्ड की मेजर इकोनॉमीज G20, ठीक है, G20 पे इस बार भी क्वेश्चन आया हुआ है प्रीलिम्स 2020 में। G20 कंसिस्ट ऑफ G7 डेवलप्ड कंट्रीज प्लस रशिया, ठीक है, प्लस ध्यान दीजिएगा यूरोपियन यूनियन प्लस 11 अदर डेवलपिंग कंट्रीज, 11 डेवलपिंग कंट्रीज। ग्रुप ऑफ 20 बनाया ही गया था, कब बनाया गया था ध्यान दीजिएगा, इसके बनने की शुरुआत 1998 में हो चुकी थी, मीटिंग इनिशिएट किया गया था, बट इट टुक अ फॉर्मल शेप ओनली आफ्टर द सब प्राइम लैंडिंग क्राइसिस। सब प्राइम लैंडिंग क्राइसिस, हैव यू हर्ड दिस वर्ड, टेल मी, द ग्रेटर द रिसेशन हैपनिंग इन 2008 इन यूएस, द रिसेशन ऑफ रिसेशन इन यूएस एंड यूरोपियन यूनियन, ये देखिए 2007-08 का समय, बैंक्स डूब गए थे, बैंकरप्ट हो गए थे अमेरिका में, लेमैन ब्रदर्स बैंक, इंपैक्ट केम अपॉन यूरोप आल्सो, उसी समय G20 को प्रमोट किया गया, G20 कंट्रीज को प्रमोट किया गया, ठीक है, व्हाट इज G20, उसके पहले क्या चल रहा था, G7 प्लस रशिया, दे वर लीडिंग द ग्रुप, ये देखिए यही डिसाइड करते थे पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी को, ये अपने आप को राजा से कम नहीं समझते थे, दैट हम ही लोग पूरे वर्ल्ड को डायरेक्शन देंगे इकोनॉमी में, और यही कंट्रीज डूब गए 2008 में। इन शॉर्ट नेचर ने बता दिया कि भाई आपका, आप नहीं मैनेज कर पाओगे वर्ल्ड को, आपका समय चला गया है, आपको डेवलपिंग कंट्रीज को भी लाना पड़ेगा डिस्कशन में, एंड डिस्कशन में डेवलपिंग कंट्रीज को लाइए आप, ठीक है, बहुत हो गया, तो डेवलपिंग कंट्रीज को डिस्कशन में लाया गया, ठीक है, होता है ना, जैसे ही आप ध्यान दीजिएगा, आपने भी देखा होगा जब अच्छा समय होता है तो लोग किसी से पूछते नहीं, अपना डिसीजन लेते चलते हैं, जब खराब समय आता है तो सबसे पूछना शुरू कर देते हैं, ठीक है, वही लोग जिनको लोग रिस्पेक्ट नहीं देते थे, वैसा ही यहां पे हुआ, तो सारी डेवलपिंग कंट्रीज को बोला गया भाई कहां चल रहे हो यार, कहाँ बैठे हुए थे, आ जाओ चाय पीने के लिए साथ में, ठीक है, कुछ डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है, कहा गया यार 20 ईयर से तो हम लोग ट्राई कर रहे हैं आपसे बात करने के लिए, यू आर नॉट इवन टॉकिंग टू अस, तो G7 प्लस रशिया ने कहा अब हम लोग बात करने के लिए तैयार हो गए, हमें अपनी हैसियत दिख गई है, काबिलियत दिख गई है, औकात दिख गया है, अब आप आइए, एक बड़ा ग्रुप बनेगा, G20 इज एक्सपेक्टेड टू रिप्लेस G8 इन नियर फ्यूचर, लेट मी टेल यू, या G7, G20 में कंट्रीज में कौन कौन सी, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए G20 में कुछ, चलिए सबसे पहले देखते हैं कंट्रीज फ्रॉम एशिया इज इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये देखिए G7 तो आपको पता ही है, रशिया आपको पता ही है, यूरोपियन यूनियन आपको पता है अलग से, ठीक है, उसके अलावा कुछ, ये देखिए यूरोपियन यूनियन आपको पता ही है, उसके अलावा 11 कंट्रीज, तो इसमें एशिया की कौन कौन सी कंट्रीज हैं चैट बॉक्स में लिखिए, और ये आपका टास्क रहेगा आज का, ठीक है, तो ये देखिए स्टूडेंट्स यहां क्या लिखा हुआ है, कोविड पेटेंट, क्या वैक्सीन के पेटेंट को वेवर के लिए बातचीत चल रही थी, टेल मी, वैक्सीन के पेटेंट की वेवर की बात चल रही थी,
कि पेटेंट, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पेटेंट? मोनोपोली, कि मैं ही वैक्सीन रिसर्च किया हूं, मैं ही वैक्सीन प्रोड्यूस करूंगा। उसके वेवर की डिस्कशन चल रही थी, इंडिया और साउथ अफ्रीका ने WTO में डाला था कि वेवर दिया जाए, एक वैक्सीन बहुत सारे कंपनीज बनाएं, ठीक है, ठीक है। और दिस इसी को कहते हैं ट्रिप्स वेवर, ट्रेड रिलेटेड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। ये देखिए ट्रिप्स, ट्रेड रिलेटेड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स वेवर फॉर वैक्सीन्स। तो US भी रेडी हो गया था, ठीक है, कि ठीक है भाई वेवर दे देंगे। मींस वेवर का मतलब क्या है, ये वही बात हो गई कि जैसे आपका नोट्स है ना पॉलिटी का या इकोनॉमी का, ओके, तो आपने कहा, किसी ने कहा कि भाई मैंने तैयारी नहीं की है, मैं वेल ऑफ नहीं हूँ, पैसे भी नहीं है, किताब भी नहीं है, मुझे नोट्स चाहिए आपके। आपने कहा भाई नोट्स मैंने खुद से तैयार किए हैं, ये मेरी मोनोपोली है, मैं खुद से ये नोट्स पढ़ूंगा, ठीक है। फिर उसने रिक्वेस्ट दिया आपको कि आप वेव ऑफ कर दीजिए भाई, ये जो आप कंडीशन किए हुए हैं, ठीक है, मुझे भी नोट्स पढ़ने दीजिए, ऐसा ही कुछ वेवर। वैक्सीन कोई कंपनी बना रहा है, फाइजर मॉडर्ना, तो वही कंपनीज बनाएंगी तो उनके पास पैसा पहुंचेगा, लेकिन उनके पास लिमिटेड प्रोडक्शन कैपेसिटी है। तो वेव ऑफ करने का मतलब होगा पेटेंट, वेवर ऑफ पेटेंट मीन्स द अदर कंपनीज कैन ऑल्सो मैन्युफैक्चर द वैक्सीन, अदर कंपनीज। देखिए दैट्स इट, ताकि मैक्सिमम लोगों तक पहुंच जाए वैक्सीन, यही बस वजह है। तो वेवर के खिलाफ में G20, ये देखिए इस पर ऑलरेडी डिस्कशन हो चुका है स्टूडेंट्स, बहुत डिस्कशन हुआ है पिछले 2 वीक्स में, वेवर दिया जाना चाहिए या नहीं, फॉर में वेवर के फॉर में क्या क्या रीजन है, वेवर के अगेंस्ट में क्या क्या रीजन है, ये देखिए। दैट्स इट, चलिए आगे बढ़ जाए। सो दिस इज ओनली, अब बोलिए सर ये क्या, ये कहाँ न्यूज लिंक करेंगे, यहां से केवल G20 प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट। एंड सेकेंड दिस, इफ एनी क्वेश्चन कम्स ओवर पेटेंट वेवर, ट्रिप्स वेवर, डोंट फॉरगेट टू लिंक दिस न्यूज, G20 वॉज अगेंस्ट द कोविड पेटेंट वेवर, बस इतना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाए। अगला टॉपिक ये देखिए, इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट, इस पर तो मैं शनिवार को यानी डे आफ्टर टुमारो आई एम गोइंग टू टेक अप ए स्पेशल क्लास ओवर इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट। आप लोगों ने कहा था कि सर एक स्पेशल क्लास ले लीजिए, तो पूरा डिटेल, पूरी हिस्ट्री से हम लोग खंगाल देंगे इसको, कि क्या क्या चल रहा है वहाँ पे, इसराइल का एस्टैब्लिशमेंट, जिसका कहते हैं इस्लाम का इनकमिंग, उसके बाद अपरूटिंग ऑफ द जूस, उसके बाद नाजी कैंप्स, ठीक है, यूरोप में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, ठीक है, हम लोग पूरा देखेंगे। एंड उसके बाद इसराइल का एस्टैब्लिशमेंट, फिर अरब इसराइल वॉर, 6 डे वॉर, योम किपुर वॉर, सुएस कनाल क्राइसिस, अल्टीमेटली कल्मिनेटिंग इन टूडेज वॉर, हम लोग ये पूरा हिस्ट्री देखेंगे शनिवार को। डोंट फॉरगेट टू वॉच द सेशन ऑन स्पेशल क्लास, ठीक है, इट विल बी इन द इवनिंग ऑन सैटरडे, ओके। सो दिस एज ऑल ऑफ यू नो स्टूडेंट्स, ये मैसिव कंफ्लिक्ट चल रहा है, वायलेंस चल रहा है वेस्ट एशिया में, ठीक है, वायलेंस चल रहा है वेस्ट एशिया में, मैसिव, ठीक है, यू कैन वेरी वेल इमेजिन। अभी दिस अभी कुछ आया था न्यूज़ दैट अ रिपोर्टर ऑफ BBC और सम न्यूज़ एजेंसी, शी वॉज रिपोर्टिंग फ्रॉम अ बिल्डिंग इन गाजा एंड रॉकेट केम एंड फेल राइट ऑन द नेबरिंग बिल्डिंग। कुछ न्यूज़ YouTube में कुछ आया हुआ था वीडियो ऐसा, ठीक है, इतना ज़्यादा वहाँ पे वो पूरा बेल्ट ही वॉर टेरिटरी में कन्वर्ट हो गया एट प्रेजेंट, ठीक है। तो चलिए चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ जाएं। G20 क्यों पेटेंट वेवर के खिलाफ में? अरे भाई G20 देखिए, अलग अलग कंट्रीज के अलग अलग परसेप्शन होते हैं। जैसे G20 में जो कंट्रीज हैं वो कह रही हैं, मैंने डिस्कस किया था ये, ठीक है, दैट ये जो फाइजर और मॉडर्ना वैक्सीन है या कोई और वैक्सीन है, ये सब कोई कैसे बना लेगा? क्या सबके पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर है? क्या सबके पास इतने रिसोर्सेज हैं? एंड व्हाट अबाउट द क्वालिटी ऑफ वैक्सीन? बहुत सारे पॉइंट्स उन लोगों ने फॉरवर्ड किए हैं अपनी तरफ से, ठीक है। तो चलिए ये हम लोग देखेंगे शनिवार को, ये पूरा टॉपिक देखने वाले हैं स्पेशल क्लास में। डोंट वरी, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा फ्राइडे इवनिंग में, ठीक है। और ये देखिए अगला टॉपिक
ये सिक्स नंबर स्लाइड रिलेटेड टू कोविड-19, पूरा स्लाइड पूरा ये सिक्स नंबर न्यूज रिलेटेड होता है कोविड-19 से, ठीक है। एक साल से ये डिवोट कर दिया है मैंने भाई इस कोविड-19 को लेकर, जितने न्यूज आ रहे हैं, मीन्स एवरी डे वन और द अदर न्यूज अबाउट कोविड-19 केम अप। एंड लास्ट 1.5 मंथ से तो कोविड-19 वॉज इन द लाइमलाइट ऑफ द मेजर न्यूज पेपर्स। इसमें आज कल के न्यूज में, इंडियन एक्सप्रेस में, एक बहुत क्रूशल आर्टिकल, मैं बोलूंगा ये आर्टिकल आपको पढ़ना चाहिए केस स्टडी के लिए, निकालने के लिए। केरल कोविड फाइट स्टार्ट्स बॉटम अप, पंचायत लीड्स द वे। ये क्या ये वही बात है जिसको लेकर हम लोगों ने पंचायत पंचायत सेट किया था हमारे देश में? क्या ये वही वजह जिसके जिसको लेकर 73rd एंड 74th अमेंडमेंट एक्ट पास किए गए थे? क्या ये वही रीजन है जिससे लोकल गवर्नमेंट केम अप अक्रॉस द कंट्री? और लोकल गवर्नमेंट्स का रोल क्या होता है किसी बीमारी को काउंटर करने में? एक तरफ केरल का एग्जाम्पल है। केरल में पलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट में, ये देखिए, व्हेन अ डेयरी फार्मर टेस्टेड पॉजिटिव इन पलक्कड़, अदर फार्मर्स इन द विलेज गॉट टुगेदर टू एंश्योर दैट हिज कैटल वर नॉट लेफ्ट टू स्टार्व। बाकी किसान आगे आ गए उसके उसके कैटल को दिस फूड देने के लिए और उसका उसका काम संभालने के लिए। और उसके अलावा ध्यान दीजिएगा, जब एक परिवार इन्फेक्ट हुआ, वेजिटेबल कल्टीवेशन वो परिवार कर रहा था, तो उसके उसके वेजिटेबल कल्टीवेशन में रिमेनिंग नेबर्स आ गए वहां पे हैंडल करने के लिए। इतना ही नहीं, स्टूडेंट्स घर घर खाना पहुंचाया जा रहा, पंचायत रोल प्ले करना है किस चीज में? ध्यान दीजिएगा, सप्लाइंग ऑफ फूड, पल्स ऑक्सीमीटर्स। ये देखिए यहां पे ऑक्सीमीटर शहर में मिलना मुश्किल हो रहा है, ठीक है, शहर में मिलना मुश्किल हो रहा है, यहां पल्स ऑक्सीमीटर्स गांव गांव में पहुंचाए जा रहे हैं। पीपी किट्स, कॉट्स एंड व्हीकल्स ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट। वॉलंटियर्स के वॉलंटियर्स लेके जा रहे हैं, ये देखिए। अब आप बोलिएगा ठीक है सर, इतना सब कुछ सुविधाएं, यस, और ओनली बिकॉज ऑफ वन थिंग, लोकल बॉडीज एंड सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन। लोकल बॉडीज एंड सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन, कभी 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 देख के लगता है अगर ये ऐसा अक्रॉस इंडिया हो जाए, ये केरल में भी हर जगह नहीं है, स्पेसिफिक रीजन्स में, अगर ऐसा पूरे इंडिया में स्प्रेड आउट कर जाए, अगर ऐसा लोकल बॉडीज और सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन, डोंट यू थिंक स्टूडेंट्स की एक रत्ती परेशानी नहीं रहेगी? इतना अच्छा मैनेजमेंट, इतना अच्छा कोऑर्डिनेशन, ये देखिए। एंड दिस इज व्हाट इज कॉल्ड अ कोलैबोरेशन एंड कोऑर्डिनेशन, कोलैबोरेशन कोऑर्डिनेशन बिटवीन हुम, लोकल बॉडीज एंड सिविल सोसाइटी ग्रुप्स, दैट्स इट, एनजीओस साथ मिलकर काम कर रहे हैं। और यहां देखिए लोकल बॉडीज ने जहां जहां वो संभाल नहीं सकते, उन्होंने एनजीओ को बुला लिया है कि आप कोविड मैनेजमेंट कीजिए भाई। पंचायत लेवल पे कोविड वॉर रूम्स बनाए जा रहे हैं, और मेजर शहरों में अक्रॉस द कंट्री एक सिंगल कोविड वॉर रूम है, ठीक है, यहां पंचायत लेवल पर है। सोचिए यहां पे, इमेजिन कीजिए डिफरेंसेस। अल्टीमेटली वेयर विल दिस न्यूज फिट? 20 वर्ड्स, ये जितना ये पंचायत ने काम किया है, वेयर विल दिस न्यूज फिट? ये देखिए जीएस पेपर टू, वेरी क्रिटिकल पॉइंट आउट हियर, ये इंडियन एक्सप्रेस का बहुत अच्छा केस स्टडी। जीएस पेपर टू, रोल ऑफ एनजीओस, रोल ऑफ सेल्फ हेल्प ग्रुप्स एंड रोल ऑफ लोकल बॉडीज। लोकल बॉडीज, लोकल बॉडीज पे तो, लोकल गवर्नमेंट पे तो एक सवाल हर साल मेंस में आ रहा है, डू यू एग्री? ये देखिए कल का भी करंट और आज का भी करंट अफेयर्स एक साथ ले रहे हैं। शुरू में ही मैंने कहा है, आई हैव स्पोकन इट 10 टाइम्स, 19 एंड 20 टुगेदर करंट अफेयर्स हम आज ले रहे हैं, ठीक है। ये कल का ही न्यूज है, ठीक है, जो आप अभी देख रहे हैं, दिस इज द न्यूज ऑफ यस्टरडे, इस केरल कोविड फाइट। सो डोंट यू थिंक कि क्लासिकल एग्जाम्पल यहाँ पे, लोकल गवर्नमेंट अगर चाहेगा तो कोविड, लोकल गवर्नमेंट अगर एम्पावर्ड होगा तो कोविड-19 स्प्रेड करेगा ही नहीं। एंड डोंट यू थिंक दिस फाइट शुड स्टार्ट फ्रॉम बॉटम अप अप्रोच? बॉटम अप अप्रोच, क्या यही लोकल गवर्नमेंट में कहा जाता है? टेल मी, ये देखिए बॉटम अप अप्रोच, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके उलट बाकी जगहों पर टॉप डाउन अप्रोच हो रहा है, डू यू एग्री? टॉप डाउन,
टॉप डाउन का मतलब क्या होता है, ऊपर सारे डिसीजंस, ऊपर से सारी चीजें सुविधाएं दी जा रही हैं, यहां बॉटम अप प्लानिंग फ्रॉम द ग्रास रूट्स लेवल, दैट्स इट। सो दिस इज इट, वेरी क्रूशियल 20-30 वर्ड्स एग्जाम्पल केस स्टडी, केरला में पंचायत का रोल कोविड 19 फाइट को लेकर, दैट्स इट। ये कल का न्यूज है। सेकेंड न्यूज कल का ये देखिए, साइलेंस श्राउड्स दादरी विलेजेस नियर दिल्ली एज फैमिलीज ग्रैपल विद लॉस। देखिए जस्ट अपोजिट, यहां देखिए रेसिडेंट से उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट फेल्ड इन प्रोवाइडिंग। ये देखिए कल का द हिंदू का न्यूज है, यस्टरडेज न्यूज। रेसिडेंट से द उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट फेल्ड इन प्रोवाइडिंग एडिक्वेट टेस्टिंग, प्राइमरी हेल्थ केयर, इमरजेंसी फैसिलिटीज एंड वैक्सीनेशन। ये देखिए ये सारे लोग शॉक में चल रहे हैं, इनके घर के कोई ना कोई मेंबर, द पर्सन हैज डाइड बिकॉज ऑफ कोविड 19। जस्ट अपोजिट सिनारियो इन द विलेजेस ऑफ नॉर्थ इंडियन स्टेट्स, डू यू एग्री? ये देखिए क्लियर, लेजिस्लेटिव पावर्स की बात कहां की जा रही है यहां पे? लेजिस्लेटिव पावर्स की बात, लेजिस्लेटिव पावर्स क्या लॉ बनाना पड़ेगा कोविड 19 को लेकर? नो, बस आपको स्टेट लेवल से एम्पावर करना है लोकल बॉडीज को। आप लोकल बॉडीज अभी डिफरेंसेस देख लीजिए, जहां जहां म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन स्ट्रांग है उन जगहों पर देखिए आप, कोविड 19 कंट्रोल कर लिया गया। यू डोंट नीड लेजिस्लेटिव पावर्स माई डियर, यू जस्ट नीड पावर्स टू एक्ट अपॉन, एम्पावरमेंट, दैट्स इट। तो ये देखिए यहां पे दादरी विलेजेस का एक अलग ही यहां सिनारियो, और ये केरल के गांव का अलग, आप नहीं देख रहे यहां पे, जस्ट अपोजिट सिनारियोस कमिंग अप इन द सेम कंट्री, वन फ्रॉम नॉर्थ इंडिया, वन फ्रॉम साउथ इंडिया। ये देखिए और एक तीसरा देखिए यहां पे, वैक्सीनेशन लैग इन रूरल इंडिया पॉइंट्स टू अ लूमिंग क्राइसिस। एक नया क्राइसिस निकल रहा है अब, वैक्सीन डिवाइड इन रूरल अर्बन रीजंस, डू यू एग्री? वैक्सीन डिवाइड, ये देखिए गांव और शहर में, ये देखिए, ये देखिए स्टूडेंट्स, मैं अभी वैक्सीन में बता रहा हूं आपको, जो जो भी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन स्ट्रांग है आप देखिएगा, दे विल गिव, उन्होंने दे हैव स्टार्टेड द वैक्सीनेशन दिस स्टेप एंड नाउ दे आर गिविंग वैक्सीनेशन एट द डोर स्टेप। बॉम्बे एंड पुणे में अब व्हीकल्स मंगाई जा रही है, डोर स्टेप वैक्सीनेशन शुरू किया जाएगा। डोंट यू थिंक ये तभी हो पाएगा व्हेन दे आर एम्पावर्ड, दे आर टेकिंग द डिसीजंस बाय देमसेल्व्स, दैट्स इट। अब ये वैक्सीनेशन लैग रूरल इंडिया में, ये कहां पे चल रहा है? स्पेसिफिकली नॉर्थ इंडिया। इट्स पॉइंटिंग टू अ मैसिव मैसिव डिफरेंसेस इन रूरल अर्बन वैक्सीनेशन। इवन गांव में वैक्सीन लेने के लिए शहर के लोग आ जा रहे हैं, ये देखिए। तो ये क्या हैदराबाद में न्यूज आया था स्टूडेंट्स? हैदराबाद के टेकीज, ठीक है, ये देखिए हैदराबाद के टेकीज, दे आर गोइंग फॉर वैक्सीनेशन इन द रूरल एरियाज। यस, पता है इसका मतलब ये नहीं है कि गांव में आप रहिएगा, शहर में आप रहिएगा तभी डिवाइड रहेगा। आप शहर के लोग भी जा सकते हैं गाँव में लेने के लिए आफ्टर रजिस्टरिंग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। गाँव के लोग इतने एम्पावर्ड नहीं है। सो दिस इज इट, get the point, vaccination lag in rural India points to a looming crisis, clear? नहीं भाई अभी देखिए, when the bookings have opened up but still its bookings are full across India, तो I suppose जो एज ग्रुप है 18 से 45 साल का एज ग्रुप, उन लोगों को अभी वेट करना पड़ेगा कुछ और दिन, ठीक है। तो ये देखिए, ये कल और आज की करंट अफेयर्स साथ में चल रहे हैं, ठीक है। गुड मॉर्निंग। तो ये देखिए नेक्स्ट न्यूज, न्यू नेमिंग सिस्टम फॉर वायरस वेरिएंट्स, ठीक है, ये देखिए न्यू नेमिंग सिस्टम फॉर वायरस वेरिएंट्स। यहां पे अब देखिए, जैसे अब WHO ने कहा है कि अब भाई इतना कॉमन हो गया है वेरिएशंस म्यूटेशंस इन कोविड 19 कि अब कुछ तरीका निकालना पड़ेगा। डेवलपमेंट चल रहा है एक नया नेमिंग सिस्टम पे, ये देखिए नामकरण किया जाए इसका भी, ठीक है, वायरस का। क्यों इतना म्यूटेट किया? B117, B1617, तो दिस नंबर सिस्टम इज मेकिंग इट कंफ्यूजिंग, डू यू एग्री? ये देखिए, ये याद करना मुश्किल, ये पेपर में पुट करना मुश्किल, ठीक है।
ठीक है, तो अब देयर शुड बी अ, देखिए अब ये B1617, B117 ये क्या सिग्निफाई करता है? म्यूटेशन कहां कहां पे हुआ है वायरस के अंदर, किस चेन में, ठीक है, किस जगह पे। अब टेल मी स्टूडेंट्स, ये क्या ये म्यूटेशन के नाम पर नाम रखना, इट्स इट विल बी वेरी डिफिकल्ट टू मेमोराइज आफ्टरवर्ड्स, रिसर्च के लिए भी। भाई कितना याद करोगे, B1 देखिए B117 है, कल को B1717 ऐसे करके अगर आना शुरू हो जाएगा कितना याद करोगे, 50 100, टेल मी। ठीक है, वो वायरस खुद ही चेंज कर रहा है, ठीक है, उसके लिए क्या एक यूनिवर्सल सिस्टम आना चाहिए नाम देने के लिए, यूनिवर्सल सिस्टम, ये देखिए, यस, नेम चेंज करने की बात नहीं, अभी नेम करने का कोई सिस्टम ही नहीं है वायरस को, जिसका जो मन वो नेम कर दे रहा है, दैट्स इट। तो अब एक मेथड आएगा, देखिए किसी ने कहा यूके वेरिएंट, किसी ने कहा साउथ अफ्रीका वेरिएंट, देखिए B1351, ये देखिए, ठीक है, अपने आप में कितना डिफिकल्ट है याद करना। तो कोई शॉर्ट में कहा साउथ अफ्रीका वेरिएंट, यूके वेरिएंट, किसी ने कह दिया इंडिया वेरिएंट, अब इस पे क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है, यस स्टिग्मा आ सकता है उस देश को लेकर, इसी देश से ये निकला है वेरिएंट, यूके से निकला है, साउथ अफ्रीका से निकला है, ठीक है, इसको लेकर कॉन्फ्लिक्ट्स में अराइज, स्टिग्मा में अराइज, इसीलिए नया नेमिंग सिस्टम। तो अब आप बोलेंगे ठीक है सर, ये बताइए ये सारे न्यूज कहां कहां लिंक किए जाए, ये देखिए पंचायत का सक्सेस स्टोरी, ये देखिए रूरल एरियाज में स्प्रेड इन यूपी, ये देखिए वैक्सीनेशन डिवाइड, वैक्सीन डिवाइड, रूरल अर्बन डिवाइड पे अगर कोई सवाल पूछेगा कि क्या गांव और शहर में डिवाइड है, इनइक्वालिटी है, इनइक्वालिटी टॉपिक, यस अगुना, यस है, पैसे में भी है, लाइवलीहुड में भी है, और वैक्सीन में भी है, ये देखिए, ठीक है, और ये देखिए नया नेमिंग सिस्टम, इसको तो कहीं लिंक नहीं करना है अभी, ठीक है, जस्ट इसको दिस क्या कहते हैं, इस वेट करना है कि क्या नया नेमिंग सिस्टम आएगा प्रीलिम्स के लिए, दैट विल बिकम इंपॉर्टेंट, ठीक है, ठीक है। तो और अगला टॉपिक देखिए, रेस्ट्रिक्शंस री इम्पोज एज वायरस रिसर्जेस इन मेनी पार्ट्स ऑफ एशिया, एशिया में वायरस वापसी कर रहा है, ताइवान में, वियतनाम में, जहां जहां जो जो कंट्री सक्सेस थे COVID-1 में, COVID-19 के फर्स्ट वेव में, अब सब जगह वापस रिसर्जेंस हुआ है। एंड इट सेट, देखिए यही ना होता है, अगर एक भी देश रह गया, छूट गया अगर एक भी देश जहां केसेस राइज कर रहे हैं, इट मे बिकम प्रॉब्लमेटिक फॉर द होल ऑफ द वर्ल्ड, डू यू एग्री, टेल मी। तो टेल मी स्टूडेंट्स की अगर एक आपको भी लग रहा हो ना कि इंडिया को इतना हेल्प क्यों दिया यूएस ने या बाकी कंट्रीज ने, ठीक है, क्यों दिया गया इतना हेल्प, इट वॉज नॉट बिकॉज ऑफ गुडविल डिप्लोमेसी ओनली, गुडविल डिप्लोमेसी ऑफ इंडिया वो एक पॉइंट था, ठीक है, लेकिन मैक्सिमम देशों ने इसलिए हेल्प किया कि अगर एक जगह भी वायरस रह गया तो बाकी फैल कर सब जगह फैलेगा, ऐसे ही अब जहां जहां अब फैल रहा, देखिए अभी मंगोलिया में फैल रहा है, मंगोलिया, मंगोलिया इज द लीस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी ऑफ द वर्ल्ड, ये देखिए लीस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी, इसका पॉपुलेशन डेंसिटी 2011 के आसपास 2 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर था, ये देखिए, तो दो दो लोग रहते हैं 1 किलोमीटर स्क्वायर में, एवरेज एवरेज पॉपुलेशन डेंसिटी यही है, ठीक है, मंगोलिया में, रशिया और चाइना के बीच में डेजर्ट एरिया है, वहां पे तक केसेस राइज करने शुरू हो गए, ये देखिए, यही वजह है स्टूडेंट्स दैट अब रेस्ट्रिक्शंस रीइम्पोज किए जा रहे हैं, और अभी सिंगापुर में भी कुछ केसेस देखे गए हैं, ठीक है, ये देखिए, तो ये देखिए अल्टीमेटली अगर एक भी देश में रह गया, डोंट यू एग्री दैट ग्लोबलाइजेशन का यही नेगेटिव पॉइंट है, ग्लोबलाइजेशन, रेस्ट्रिक्शंस का मतलब क्या है यहां पे, ग्लोबलाइजेशन के खिलाफ जाना, ये देखिए, व्हाट इज मीनिंग ऑफ ग्लोबलाइजेशन, ओपनिंग अप, ओपनिंग अप, ग्लोबलाइजेशन का एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिला है COVID-19 के स्प्रेड, ये देखिए, ग्लोबलाइजेशन नेगेटिव स्प्रेड, नेगेटिव इंपैक्ट COVID-19 स्प्रेड, एग्री,
अब आप बोलेगा सर ये न्यूज कहां लिंक होगा, ये देखिए न्यूज कहां लिंक होगा, हैव अ लुक, जीएस पेपर वन ग्लोबलाइजेशन एंड इंडियन सोसाइटी, ये देखिए जीएस पेपर वन का सिलेबस, इफेक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन इंडियन सोसाइटी, ऑन द वर्ल्ड सोसाइटी कर लीजिए, ठीक है, कोविड 19 स्प्रेड, ठीक है, क्लियर स्टूडेंट्स? तो बस समझिए, ताइवान वियतनाम वापसी कर रहा है, हांगकांग सिंगापुर, इट इज बिकमिंग डेंजरस फॉर ऑल द कंट्रीज, ये देखिए। सो दैट्स इट स्टूडेंट्स, ग्लोबलाइजेशन में ये टॉपिक लिंक करना है, बस नेगेटिव इंपैक्ट कोविड 19 स्प्रेड अक्रॉस द वर्ल्ड, दैट्स इट। क्वेश्चन ऐसे रहता है ना, क्वेश्चन इंपैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन इंडियन सोसाइटी, इंपैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन दिस क्या कहते हैं सीनियर सिटीजन, इंपैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन वल्नरेबल सेक्शंस, ये आया हुआ है क्वेश्चंस मेंस में पहले, जीएस पेपर वन मेंस क्वेश्चंस हैव कम अप, इंपैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन सीनियर सिटीजंस, इंपैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन डिफरेंशियली एबल्ड, इंपैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन वल्नरेबल सेक्शंस, नेगेटिव इंपैक्ट, ये देखिए। आइए आगे बढ़ जाए, ये देखिए श्रीलंका, दो तीन और छोटे मोटे न्यूज हैं, देख लीजिएगा, यूपी गवर्नमेंट टू फोकस ऑन टेस्टिंग इन रूरल एरियाज, रूरल केसेस सर्ज इन यूपी, ये देखिए, ठीक है, यूएस टू वर्क विद कोवैक्स प्लेटफॉर्म टू एलोकेट 80 मिलियन वैक्सीन डोजेस, ये सब आज के न्यूज हैं, ठीक है, इस पर न्यूज आता रहेगा अब। एंड श्रीलंका टू शट द बॉर्डर फॉर 10 डेज, श्रीलंका में राइज कर गए हैं केसेस, नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट न्यूज, ठीक है। अगला न्यूज वेरी इंपॉर्टेंट, अब देखिए एक और बड़ा डिजास्टर वर्ल्ड में, वर्ल्ड का सबसे बड़ा आइसबर्ग ब्रेक ऑफ कर गया है अंटार्कटिका से, एन आइसबर्ग ऑफ द साइज ऑफ स्पैनिश आइलैंड, स्पैनिश आइलैंड के बराबर, कौन सा स्पैनिश आइलैंड सुनिएगा, स्पैनिश आइलैंड कौन सा, बेलरिक आइलैंड, सुना है आपने बेलरिक आइलैंड्स, बेलरिक मेजोरका सुना होगा आपने, मेडिटेरेनियन सी में स्पेन के कोस्ट के पास में, सुना है आपने, नहीं सुना तो अभी मार्क कीजिए, मेडिटेरेनियन सी, ओपन द मैप, बेलरिक मेजोरका आइलैंड नियर स्पेन कोस्ट, देखिए बेलरिक आइलैंड्स, उसमें बेलरिक मेजोरका भी है, बेलरिक माइनोरका भी है, मेजोरका मींस बिग आइलैंड, देखिए, एंड माइनोरका मींस स्मॉल आइलैंड, तो बेलरिक मेजोरका, देखिएगा उस बेलरिक आइलैंड्स में सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है, उतने बड़े साइज का आइसबर्ग टूट गया है अंटार्कटिका से, ये देखिए A76 नाम है उसका, ये देखिए A76 इज द नेम ऑफ द आइसबर्ग, साइज इज, ये देखिए आइसबर्ग का नाम है, साइज इज ऑफ द साइज ऑफ आइलैंड ऑफ बेलरिक, क्या ये ह्यूज साइज है स्टूडेंट्स, टेल मी, क्या ये ह्यूज साइज है, यस, आप बोलेगा सर छोटा सा तो दिख रहा है सर मैप पे, अरे सोचिए उतना बड़ा आइसबर्ग फ्लोट कर गया है, ये देखिए आइसबर्ग A76, ये देखिए इतना बड़ा, ये देखिए फ्लोट कर गया, ये देखिए पैरेलल एकदम लॉन्गिट्यूडनल, ये देखिए ब्रेक करके फ्लोट कर गया है। अब आप बोलेगा सर ये कहां से ब्रेक किया, रॉन आइस शेल्फ अंटार्कटिका, ये देखिए रॉन आई शेल्फ अंटार्कटिका, यहां पे रॉन आई शेल्फ अंटार्कटिका, और ये है वेडल सी, मार्क कर लीजिएगा, ये कहां का, ये अंटार्कटिका का मैप किधर दिख रहा है, ये दिस अंटार्कटिक पेनेंसुला, ये देखिए ये अंटार्कटिक पेनेंसुला है, ये साउथ अमेरिका के पास जाकर खत्म होता है, जस्ट इसके नॉर्थ में साउथ अमेरिका का कोस्ट है, ये देखिए यहां पर साउथ अमेरिका, और यहां रॉन आइस शेल्फ, ये सबसे बड़ा आइस शेल्फ है, बर्फ का सबसे बड़ा टुकड़ा अटैच विद अंटार्कटिका, ये है अंटार्कटिका में वर्ल्ड का सबसे बड़ा टुकड़ा, ये देखिए, और इसमें से A76 टूटकर वेडल सी में फ्लोट कर गया है, इन द वेडल सी, वेडल सी, ये बस आज का न्यूज है लाइव मिंट का, ही देखिए ये कितना बड़ा है, ये 170 किलोमीटर लॉन्ग, इज इट ह्यूज, 25 किलोमीटर
वाइड, ये देखिए 170 किलोमीटर लॉन्ग, 25 किलोमीटर वाइड, ह्यूज आइस का टुकड़ा। सो अब आप बोलेगा सर इस न्यूज को कहां लिंक करेंगे, अब इस न्यूज को कहां लिंक करना है आपको भी पता है, ग्लोबल वार्मिंग के नेगेटिव इंपैक्ट्स, सॉरी ग्लोबल वार्मिंग के इंपैक्ट्स, ठीक है, कंसीक्वेंसेस, ग्लोबल वार्मिंग के कंसीक्वेंसेस आपको लिंक करना है, ठीक है। प्रीलिम्स में भी ये सवाल आ सकता है दैट A76 क्या है, इट्स आइसबर्ग, तो ग्लोबल वार्मिंग कंसीक्वेंसेस ये देखिए, कंसीक्वेंसेस, डोंट यू थिंक स्टूडेंट्स इससे सी लेवल बढ़ने वाला आगे चलकर, क्या इससे सी लेवल बढ़ेगा, जहां जहां सी लेवल पर या ग्लोबल वार्मिंग पे कोई क्वेश्चन आएगा डोंट फॉरगेट टू लिंक दिस, ये देखिए, ठीक है। अब नेम कैसे बनता है, अब ये तो नहीं मुझे पता है कि नेम कैसे दिया जाता है, ठीक है, लेकिन मैं बता दूंगा ये, डोंट वरी, पोजीशन को लेकर होता है, लॉन्गिट्यूड्स एंड लैटिट्यूड्स को लेकर होता है, ठीक है। और ये देखिए रॉस आइस शेल्फ, यहां पे रॉस आइस शेल्फ, यहां रॉस, यहां रॉन। चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स, अगला न्यूज देखिए, रशिया चाइना कोऑपरेशन आज का न्यूज है, न्यूक्लियर प्लांट्स चाइना में डेवलप कर रहा है रशिया, रशिया चाइना कोऑपरेशन, सो इज दिस गोइंग टू बी अ बिग बिग इरिटेंट इन इंडिया रशिया रिलेशंस, टेल मी, क्या ये इंडिया रशिया रिलेशंस में एक बड़ा चैलेंज है? यस, रशिया देखिए, पुतिन को देखिए, ही इज वेरी हैप्पी विद चाइना, चाइना को हेल्प करके बहुत हैप्पी, चाइना में न्यूक्लियर प्लांट्स डेवलप किए जा रहे हैं, ठीक है, रशिया हेल्प कर रहा है, कौन से न्यूक्लियर प्लांट्स है, तियानवेन, तियानवान एंड जुदाबाओ, ये देखिए तियानवान, ये नेम्स इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है, बस इतना ही बढ़ना है कि मेंस के लिए आपको जरूर यहां से उठाना है, रशिया चाइना एक्सिस, इट इज अ बिग चैलेंज इन इंडिया रशिया रिलेशन। ये देखिए रशिया चाइना रिलेशंस क्या बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, मैंने यहां लिखा हुआ है एस्पेक्ट्स ऑफ रिलेशनशिप रशिया चाइना, रशिया चाइना की ये दोस्ती क्या इंडिया के लिए खतरनाक हो सकती है? यस, इंपैक्ट ऑन इंडिया, ये देखिए इंपैक्ट ऑन इंडिया ऑफ दिस रशिया चाइना रिलेशनशिप। अब आप बोलेंगे ठीक है सर, लेकिन सर रशिया तो दोस्ती भी कर रहे हैं इंडिया से। यस, ये स्पुतनिक वैक्सीन जो है रशिया की तरफ से जो भेजा गया है, इंडिया विल हैव टू बिकम प्रोएक्टिव इन प्रोमोटिंग एंड टेकिंग अप द मेडिकल हेल्प फ्रॉम रशिया, क्योंकि अगर इंडिया और रशिया के बीच में दोस्ती केवल ट्रेड को लेकर रहेगा या डिफेंस को लेकर रहेगा, केवल इंडिया रशिया रिलेशंस डिफेंस को लेकर है, और मेडिकल या इकोनॉमी में अगर नहीं बढ़ाएगा रिलेशंस तो दिक्कत की बात होगी। डू यू एग्री? सो दिस इज नीडेड, स्पुतनिक वैक्सीन आया तुरंत, ठीक है, स्पुतनिक वैक्सीन का क्या कहते हैं प्रोडक्शन जब दूसरी जगहों पर ठीक से दे दिया गया है, ऑलरेडी मेनी कंट्रीज आर गिविंग द वैक्सीन टू देयर सिटीजंस, इंडिया शुड प्रमोट रशियाज फ्रेंडशिप इन दिस। यस, तो आप बोलेगा ठीक है सर इस न्यूज को कहां लिंक करेंगे, रशिया चाइना कोऑपरेशन इट्स अ बिग बिग इरिटेंट इन इंडिया रशिया रिलेशंस। ठीक है, जो भी सवाल पूछे हैं फिर से पूछ दीजिए, रशिया चाइना रिलेशनशिप इज डेंजर टू इंडिया, यस इट्स डेंजर, जितनी दोस्ती आज देखिए न्यूक्लियर प्लांट में दोस्ती बढ़ रही है, चिंता की बात है, यानी कि मॉडर्न टेक शेयर कर रहा है रशिया विद चाइना, दैट्स इट। आइए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स, अगला टॉपिक देखिए, ये ताइवान स्ट्रेट वाला न्यूज, ये तो चलता रहता है, चाइना प्रोटेस्ट यूएस नेवी पैसेज वाया ताइवान स्ट्रेट, ये एक साल में कम से कम 8-10 बार न्यूज आता है, और जब डोनाल्ड ट्रंप वॉज द प्रेसिडेंट इट वॉज 15-20 टाइम्स ये न्यूज आता था। ठीक है, जब यूएस का कोई शिप ताइवान स्ट्रेट में फ्लोट करता था यहां से, चाइना यूज टू अनाउंस दैट दिस इज रॉन्ग, ये देखिए ताइवान और चाइना के बीच में ताइवान स्ट्रेट, ये देखिए भाई इंडिया को, मैं बता दूं इंडिया को रशिया, मैं बता दूं रशिया से जो रिलेशनशिप है इंडिया का उसको मल्टी डायमेंशन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। आई होप ऑल ऑफ यू एग्री विद मी, जो इंडिया रशिया रिलेशनशिप केवल डिफेंस में है
उसको मल्टीपल डाइमेंशंस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि रशिया की तरफ से ही प्रॉब्लम्स हैं, हम लोग वी हैव फेल्ड टू प्रमोट द मल्टी डायमेंशन एस्पेक्ट ऑफ इंडिया रशिया रिलेशंस। इंडिया यूएस जितनी तेजी से आगे बढ़ा उतनी तेजी से इंडिया रशिया कभी आगे नहीं बढ़ा, जबकि रशिया शुरू से ही इंडिया के साथ रहा है। इनफैक्ट ये हमारी फॉरेन पॉलिसी का फेलियर है इफ वी हैव फेल्ड टू टेक द फ्रेंडशिप ऑफ रशिया। यूएस के साथ दोस्ती शुरू होती है 2004 में एंड यू कैन सी 17 ईयर्स में इतनी आगे दोस्ती बढ़ गई है। रशिया से दोस्ती शुरू होती है 1973 में एंड 50 ईयर्स हो गए हैं, स्टिल नो नथिंग, नो स्टेप्स हैव बीन टेकन टू प्रमोट अ कंक्रीट रिलेशनशिप, दैट्स इट। तो ये देखिए यहां पे, देखिए इंडिया को सबसे पहले रशिया के मल्टी डायमेंशंस पे फोकस करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि चाइना से रशिया दोस्ती कर रहा है तो इंडिया को उस पर एक चैलेंज तो रहेगा, बट इंडिया कैन टेक अप मेडिसिन, ट्रेड, क्रूड ऑयल, ठीक है, इन सारी चीजों में दोस्ती बढ़ाए इंडिया, दैट्स इट। आइए आगे बढ़ जाए, ये देखिए ताइवान स्ट्रेट, ये देखिए स्टूडेंट्स, क्या ताइवान को चाइना अपना टेरिटरी मानता है, टेल मी इन द चैट बॉक्स। ये भी आईआर का टॉपिक है, चाइना कंसिडर्स ताइवान अ टेरिटरी ऑफ चाइना, जबकि ताइवान या ओल्ड नेम फॉर्मोसा, ये देखिए ओल्ड नेम फॉर्मोसा, ठीक है, फॉर्मोसा, क्या ये ताइवान अपने आप को इंडिपेंडेंट कंट्री कहता है? यस, और यूएस इसको सपोर्ट करता है कि ये इंडिपेंडेंट कंट्री। अब सुनिएगा, यूएस कहता है ताइवान इंडिपेंडेंट कंट्री है, चाइना अलग देश है, और बीच का जो वाटर बॉडी है ताइवान स्टेट, ये इंटरनेशनल वाटर्स है, इंटरनेशनल वाटर्स, यानी मेरी शिप्स यहां पे आकर घूमेंगे, ठीक है, यस, और थोड़ा सा टेलीस्कोप भी लगा देंगे शिप पर, और चाइना को देख भी लेंगे क्या चल रहा है यहां पे, ठीक है। चाइना कहता है, चाइना टेल्स ताइवान इज अ पार्ट ऑफ चाइना एंड हेंस ताइवान स्टेट बिकम्स अ टेरिटरी ऑफ चाइना। ये देखिए चाइना कहता है ताइवान इज अ पार्ट ऑफ चाइना, ताइवान इज नॉट इंडिपेंडेंट, वो तो मैं कभी ना कभी कैप्चर करूंगा, और ताइवान स्टेट इंटरनल वाटर्स है चाइना, इसमें कोई फॉरेन कंट्री नहीं है। यही वजह है डिस्प्यूट यहां चल रहा है, गेट द पॉइंट। तो बस, तो यूएस जैसे यहां से जा रहा है इस तरफ से, ठीक है, शिप अचानक से मन किया, ठीक है, थोड़ा चलते थे, घूम आते हैं, यहां अंदर चले गए घूमते हुए, ठीक है। चाइना ने देखा यहां से परेशानी, यूएस ने कहा ऐसे ही बस घूमते हुए टाटा हेलो करने आ गए थे, फिर निकल लिए। इट बिकम्स अ बिग इरिटेंट इन इंडिया, ये चाइना यूएस रिलेशंस। अब आप बोलेगा सर यहां से क्या न्यूज इंपॉर्टेंट है, पहला पॉइंट ताइवान स्टेट प्रीलिम्स, प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, क्या यहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कट करता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कट्स अक्रॉस दिस, ये देखिए। सेकेंड पॉइंट, क्या ताइवान स्टेट इट कनेक्ट्स ईस्ट चाइना सी विद साउथ चाइना सी, ये देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ईस्ट चाइना सी, ठीक है, ईस्ट चाइना सी विद साउथ चाइना सी। भाई ताइवान का क्या क्या नाम होगा, ताइवान इंडिपेंडेंस चाहेगा ना, ठीक है, ताइवान इंडिपेंडेंस चाहेगा, दैट्स इट। आई होप आई एम ऑडिबल एंड विजिबल, एंड ताइवान स्टेट के बारे में दो चीजें आपको क्लियर हो गई, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कट अक्रॉस कर रहा है एंड ईस्ट चाइना सी एंड साउथ चाइना सी कनेक्ट कर रहा है ताइवान स्टेट, दैट्स इट। ताइवान का लोकेशन इंपॉर्टेंट, प्रीलिम्स के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज, दैट्स इट। यस, यहां पे रोज करंट अफेयर्स डिस्कशन होता है, आइए चलते हैं एडिटोरियल की तरफ। एडिटोरियल समय देखते हैं आज, आई सपोज 19 और 20 तारीख के करंट अफेयर्स क्लियर हुए, क्या अच्छे से क्लियर हुए स्टूडेंट्स, टेल मी। ये देखिए हम लोगों ने क्या क्या देखा अभी तक, ये देखिए पहला देखा हम लोगों ने IEA इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, ठीक है, सेकेंड पॉइंट देखा हम लोगों ने श्रीलंका कोलंबो पोर्ट सिटी प्रोजेक्ट, थर्ड हम लोगों ने देखा ताउते साइक्लोन एंड बार्ज क्या होता है, देखिए बार्ज जिसमें से 46 पीपल हैव बीन रेस्क्यूड, ठीक है, फिर हम लोगों ने देखा साइक्लोन इम्पैक्ट बेस्ड साइक्लोन वार्निंग सिस्टम, then we saw G20 and covid patent waiver, then we saw this Keral covid fight panchayat, dadri villages, theek hai, vaccination divide, virus variants,
रेस्ट्रिक्शंस इम्पोज, ग्लोबलाइजेशन का नेगेटिव इम्पैक्ट, कोविड-19 स्प्रेड। और चलिए मूव करते हैं अब आगे स्टूडेंट्स। और इसके अलावा अंटार्कटिका में आइसबर्ग, उसके अलावा रशिया चाइना कोऑपरेशन, उसके अलावा ताइवान स्ट्रेट में प्रॉब्लम्स, उसके अलावा आर्टिकल्स की तरफ आगे बढ़ते हैं आज, ठीक है। टाइमिंग ऑफ दिस क्लास इज 7:45 AM डेली इन द मॉर्निंग, 7:45 से लगभग 9:15, डेढ़ घंटे का सेशन होता है पर डे, ठीक है। आज दो दिन का सेशन चल रहा है क्योंकि कल यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर कुछ परेशानी हो गई थी, ठीक है। आइए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स, ठीक है। आर्टिकल्स देख लीजिए, आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। अब ये आर्टिकल देखते ही क्या लग रहा है, देखिए कल का आर्टिकल है, कल का है, ठीक है, द हिंदू का। देखते ही क्या लग रहा है, टॉपिक किस चीज पे टॉक कर रहा है, लेट्स सी। ट्रैकिंग द पेंडेमिक्स रूरल मार्च, स्टेट्स स्पेशली इन द नॉर्थ आर फेसिंग द ब्रंट ऑफ द सेकेंड वेव मेड वर्स बाय देयर पुअर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। अब बताइए, डोंट यू थिंक इस आर्टिकल का फोकस कहां पे, फोकस, व्हाट इज द फोकस, रूरल स्प्रेड ऑफ कोविड, ठीक है, ठीक है भाई। ताइवान स्ट्रेट को स्ट्रेट मानता ही नहीं है चाइना, चाइना कहता है ये हमारे जैसे नदी और लेक होता है ना, वैसे ही ये ओशन का बॉडी है, ठीक है, दैट्स इट, और इसमें कोई और नहीं आएगा। चाइना, चाइना सारी चीजों के खिलाफ जाता है, ठीक है। तो देखिए, रूरल स्प्रेड ऑफ कोविड फोकस ऑफ दिस आर्टिकल, एंड यहाँ रीजंस दिए हुए हैं, क्या रीजंस है, क्या वजह है। अच्छा, डू यू एग्री स्टूडेंट्स, कोविड-19 बहुत तेजी से स्प्रेड कर गया है गाँव में, अभी सेकेंड वेव में, सेकेंड वेव में बहुत तेजी से गाँव में स्प्रेड कर गया है, उसकी कुछ वजह होगी। और गाँव में और परेशानी है क्योंकि वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं। तो आइए देखते हैं ये क्या रीजंस है रूरल स्प्रेड के, यही ये पर्सन डिस्कस कर रहे हैं, व्हाट इज द रीजंस बिहाइंड द रूरल स्प्रेड। पहला ये देखिए यहां लिखा, द सेकेंड वेव वॉज एक्सपेक्टेड एटलीस्ट बेस्ड ऑन पास्ट एक्सपीरियंस ऑफ अदर कंट्रीज एंड ऑफ अर्लियर पैंडेमिक्स, इट वॉज एक्सपेक्टेड, ठीक है। लेकिन अर्बन एरियाज में एक्सपेक्ट किया गया था, एंड दिस टाइम इट हैज स्प्रेड टू द विलेजेस, ये देखिए। तो इस बार कहां स्प्रेड कर गया, यहां देखिए, पहला पॉइंट विलेज में स्प्रेड, स्पेसिफिकली विलेजेस ऑफ बिहार, एग्री कर रहे हैं, बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, ये देखिए ओडिशा, छत्तीसगढ़, एग्री कर रहे हैं स्टूडेंट्स। देखिए ऐसे तो पूरे कंट्री के विलेजेस में स्प्रेड कर गए, लेकिन क्या बिहार, यूपी, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़ क्यों टारगेट में रहता है, क्योंकि क्या यहाँ के विलेजेस थोड़े से ज्यादा ही, मींस द स्टेटस, द लिविंग कंडीशन ऑफ द पीपल आर बैकवर्ड आउट है, टेल मी, इकोनॉमी इज समवट बैकवर्ड, टेल मी, लिविंग कंडीशंस पुअर है यहाँ पे, इसलिए यहाँ के पीपल ज्यादा वल्नरेबल है, डू यू एग्री, मोर वल्नरेबल, ये देखिए पहला पॉइंट, विलेजेस ऑफ बिहार, यूपी, झारखंड, ओडिशा एंड छत्तीसगढ़ हैव सीन द स्प्रेड एंड दे आर मोर वल्नरेबल, यस वल्नरेबल, ठीक है। सेकेंड पॉइंट देखिए यहां लिखा हुआ है, क्यों ये, क्या इसमें और क्या दिख रहा है, देखिए, मोस्ट ऑफ दीज स्टेट्स जहां पे हेल्थ प्रोफेशनल्स की लो अवेलेबिलिटी है एंड लोअर लेवल ऑफ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है, वहां पे स्टोरीज ऑफ बॉडीज फ्लोटिंग इन द रिवर्स और लेफ्ट बरिड ऑन द बैंक्स आर बीइंग रिपोर्टेड। यूपी और बिहार स्पेसिफिकली अफेक्टेड है, यूपी का ईस्टर्न यूपी, पूर्वांचल एंड बिहार स्पेसिफिकली अफेक्टेड बिकॉज ऑफ दिस। इसके पीछे वजह क्या है, सबसे पहला वजह ये देखिए, नेग्लेक्ट ऑफ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इन दीज स्टेट्स, डू यू एग्री, द फर्स्ट रीजन, आइए देखिए पहला रीजन, नेग्लेक्ट ऑफ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर। यहां पे प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स हैं, रोज न्यूज में आ रहा है, लेकिन क्या है, प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स में ताला लगा हुआ है, ठीक है, वहां पे एनिमल्स रह रहे हैं, एनिमल्स का गोडाउन का काम कर रहा है, बेड्स लगे हुए हैं और वहां ताला लगा हुआ है, 10 साल से कोई आया ही नहीं है। ये देखिए, नेग्लेक्ट ऑफ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, डू यू एग्री स्टूडेंट्स, ये देखिए पहली वजह, इन शॉर्ट टॉक ऑफ प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स। बिहार, स्पेसिफिकली बिहार का क्लासिकल एग्जाम्पल बताया जा रहा है
कि जहां पे पिछले 10 से 15 साल में हेल्थ केयर सेंटर्स डिक्रीज हुए हैं विद टाइम, हेल्थ केयर सेंटर्स डिक्रीज, यस, पॉपुलेशन इंक्रीज, हेल्थ केयर सेंटर्स डिक्रीज इन द विलेजेस, इन द प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स, कितनी परेशानी की बात। सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट क्या? लैक ऑफ हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, लैक ऑफ हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स। ये देखिए, सेकेंड रीजन यहां लिखा हुआ है, यहां पे लैक ऑफ हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, यहां देखिए इस जगह पे, ठीक है। थर्ड पॉइंट, कंप्लीट एपैथी फ्रॉम द साइड ऑफ गवर्नमेंट, यस, कंप्लीट एपैथी। ये देखिए, किसी को चिंता ही नहीं है, कंप्लीट एपैथी फ्रॉम द साइड ऑफ गवर्नेंस एंड एंड ये देखिए, ये देखिए यहां पे लैक ऑफ गवर्नेंस, ये देखिए एंड लैक ऑफ गवर्नेंस, ये देखिए। नहीं, द थिंग इज, इट्स ट्रूथ, इट्स कमिंग अप इन द यूट्यूब वीडियोज, इट्स कमिंग अप ऑन द न्यूज चैनल्स, दैट दिस क्या कहते हैं, यूट्यूब वीडियोज में आप देख सकते हैं कि ऐसे ऐसे प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर है जहां पे 10 साल से कोई नहीं गया है, एनिमल्स रह रहे हैं उस जगह पे। फोर्थ पॉइंट ये देखिए, यहां पे देखिए, यहां पे बिहार का देखिए एग्जाम्पल, नंबर ऑफ कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स इन डिक्लाइंड इन बिहार, 2005 में 101 कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स थे और अब ओनली 57 है। ये देखिए, डिस्पाइट पॉपुलेशन ग्रोथ, दिस इज प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम शो कर रहा है, ये COVID-19 को लेकर प्रॉब्लम नहीं शो कर रहा है, ये प्रॉब्लम शो कर रहा है आपका अप्रोच क्या है, व्हाट इज योर अप्रोच, व्हाट इज द गवर्नमेंट अप्रोच टूवर्ड्स टैकलिंग हेल्थ केयर प्रॉब्लम इन बिहार। ये देखिए, सोच लीजिए। और इसके अलावा देखिए यहां पे अवॉइडेबल इवेंट्स, ठीक है, अवॉइडेबल इवेंट्स, कुछ और भी वजह है रूरल स्प्रेड का। ये देखिए, कुछ चीजें अवॉइडेबल थी लेकिन वो अवॉइड नहीं की गई। पहला फोर्थ पॉइंट ये देखिए यहां पे, इलेक्शन, लोकल बॉडीज इलेक्शंस इन यूपी, एग्री कर रहे हैं? ये देखिए यहां लिखा हुआ है, दिस पर्सन हैज पुट इन, एंड यस, टीचर्स, अच्छी खासी टीचर्स की ड्यूटी पड़ी थी उस समय, ठीक है, लोकल इलेक्शंस ड्यूटी, ठीक है, लोकल इलेक्शंस इन उत्तर प्रदेश, ये भी यहां पे इस ये पॉइंट आउट किया गया, यस, वो भी लॉन्गेस्ट पीरियड, ये देखिए यहां पे, ठीक है। सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट, नो सोशल डिस्टेंसिंग इन सच प्लेसेस, नो सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स, इस इलेक्शन के समय नो सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स वर फोकस्ड अपॉन। फोर्थ पॉइंट, और इसके बाद कहा गया दैट रिलीजियस गैदरिंग्स ऑल्सो पेव्ड द वे, क्योंकि रिलीजियस गैदरिंग्स में और ये लोकल इलेक्शन, लोकल बॉडीज इलेक्शंस में मैक्सिमम गांव के लोग गए थे, दैट्स इट। क्या ये भी इवेंट्स प्रोपेल किए हैं फास्टर स्प्रेड इन रूरल एरियाज, यस, शायद इतनी तेजी से गांव में नहीं फैलता COVID-19 अगर ये इवेंट्स अवॉइड किए जाते तो। ठीक है, नहीं, यहां देखिए, यहां भी देखिए लिखा है, वेस्ट बंगाल के बारे में लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश के बारे में लिखा हुआ है, मैं रूरल स्प्रेड की बात कर रहा हूं, रूरल स्प्रेड स्पेसिफिकली लिंक्ड होता है लोकल बॉडीज इलेक्शन के साथ में, ठीक है। अब आप बोलेगा सर ये थर्ड पॉइंट, कंप्लीट एपैथी एंड लैक ऑफ गवर्नेंस, इट्स नॉट अगेंस्ट द गवर्नमेंट, इट्स अगेंस्ट द गवर्नेंस, यस, ये बताइए, किसी पद के खिलाफ नहीं जा रहा है ये उस इंडिविजुअल जो उस पद पे बैठे हुए, फॉर एग्जाम्पल IAS ऑफिसर, फॉर एग्जाम्पल दिस कहते हैं अ लोकल MP, MLA, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अ मिनिस्टर, भाई इंसान से गलती होती है, डू यू एग्री, और इंसान जहां गलती कर रहा है यहां पे, तो यहां लिटरली शो कर रहा है कि बिहार में द हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर वॉज नॉट फोकस्ड अपॉन बाय द प्रेजेंट गवर्नेंस मॉडल, दैट्स इट। एंड दीज फाइव रीजन हैव बीन पुट अहेड यहां पे, ठीक है, लिखा हुआ है ये रूरल स्प्रेड होता ही नहीं, ठीक है, ये सिक्स रीजन रिलीजियस गैदरिंग्स, ये रूरल स्प्रेड होता ही नहीं इंडिया में क्योंकि पिछले बार नहीं हुआ था। फर्स्ट वेव, डिड यू सी अर्बन एरियाज वर द फेस द ब्रंट ऑफ द फर्स्ट वेव, गांव बच गए थे, गांव में स्प्रेड किया था, ये कहना गलत होगा कि गांव में स्प्रेड नहीं किया था, बट गांव में लिमिटेड स्प्रेड था,
गांव में लिमिटेड स्प्रेड था, इस बार गांव भी नहीं बचे। इसीलिए लास्ट ईयर एग्रीकल्चर वॉज द सिल्वर लाइनिंग इन जीडीपी। सारा जीडीपी ध्वस्त हो गया मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर का, बट स्टिल एग्रीकल्चर केप्ट अप, क्योंकि गांव में स्प्रेड नहीं किया था तेजी से। इस बार एग्रीकल्चर को भी टच कर गया इसने। सो अल्टीमेटली यहां से पांच रीजंस ये पर्सन बता रहे हैं दैट नॉर्थ इंडियन स्टेट्स रूरल स्प्रेड हैज बीन बिकॉज ऑफ सर्टन इवेंट्स एंड सर्टन प्रॉब्लम्स। ठीक है, और ये अल्टीमेटली यस वन मोर थिंग, ये देखिए सेवेंथ पॉइंट एक और वजह यहां पे, माइग्रेंट्स, गांव के माइग्रेंट्स। ध्यान दीजिएगा, जो गांव के लोग हैं वो शहरों में जाकर काम करते हैं, और यूपी बिहार में ये बहुत कॉमन है। पीपल माइग्रेट आउट ऑफ देयर विलेजेस बिकॉज ऑफ ह्यूज पॉपुलेशन प्रेशर, बिकॉज ऑफ ह्यूज पॉपुलेशन प्रेशर माइग्रेंट्स आर कमिंग आउट ऑफ द विलेजेस वर्किंग इन द सिटीज। क्या ये वापस जाएंगे सिटीज में? लॉकडाउन शुरू हुआ, ये वापस गए, क्या ये स्प्रेड उसके कारण भी है? यस। सो दीज आर सेवन रीजंस व्हाई इट स्प्रेड इन रूरल एरियाज। वाज इट अवॉइडेबल? यस, विद इफेक्टिव प्लानिंग इट वुड हैव बीन अवॉइडेबल। अगर प्रिकॉशंस लिए जाते ये कम हो सकता था। आज जो इंडिया देख रहा है 3 लाख के आसपास केसेस, बीच में 4 लाख का पीकिंग हुआ था, उसमें गांव से केसेस आ रहे हैं 60% के आसपास। सॉल्यूशंस क्या है आइए देखते हैं। ये 7 रीजंस हो गए रूरल स्प्रेड क्यों हुआ है, आइए सॉल्यूशंस अगले टॉपिक में। ठीक है, देखिए एंड क्या किया ये पूरा आर्टिकल पूरा प्रॉब्लम बता रहा है। ठीक है, अगले टॉपिक में सॉल्यूशंस आइए देखेंगे हम लोग। ये देखिए, रूरल एरियाज प्रोवाइड रेफ्यूज टू द मेजोरिटी ऑफ माइग्रेंट पॉपुलेशन। देखिए एंड किया इस आर्टिकल को, एंड रूरल एरियाज हैड लॉ एंड माइग्रेंट पॉपुलेशन को इसने रेफ्यूज दिया था, सपोर्ट किया था, जिन्होंने शहरों में जॉब्स एंड इनकम्स लूज किए थे। बट दिस टाइम रूरल एरियाज आर फेसिंग द वर्स्ट, यस, एज वेल एज इकोनॉमिक डिस्ट्रेस। एंड रूरल एरियाज जहां पे रियल भारत रेसाइड करता है, 60% से ऊपर, 60% से ऊपर पीपल रेसाइड इन रूरल एरियाज एंड डिपेंड फॉर लाइवलीहुड अपॉन एग्रीकल्चर। एग्री कर रहे हैं बच्चा लोग? टेल मी। तो ये देखिए 60% पीपल, अब बताइए ये 60% लोगों तक चला गया बीमारी, अब ये परेशानी में पड़ गए, एंड इसका लॉन्ग टर्म इंपैक्ट, डेट ट्रैप। आर दे फॉलिंग इनटू डेट ट्रैप? यस, इस बार एग्रीकल्चर पे असर पड़ेगा। और क्या ये डेट ट्रैप, विल दिस लीड टू एग्रीकल्चर डिस्ट्रेस इन द कमिंग डेज? टेल मी स्टूडेंट्स। ये देखिए लॉन्ग टर्म इंपैक्ट इसका, ये देखिए एग्रीकल्चर डिस्ट्रेस। कहा यहां लिखा जा रहा है पैंडेमिक तो अनसर्टन नेचर का होता है, दिस पर्सन हैज रिटन इन द आर्टिकल, बट गवर्नेंस अगर इफेक्टिव रहता है तो पैंडेमिक कंट्रोल होता है। गवर्नेंस इफेक्टिव नहीं रहता है, गवर्नेंस मॉडल, तो दिस बिकम्स अ प्रॉब्लम। तो दिस इज इट, 7 रीजंस इट हैज पुट अप। ठीक है, नेग्लेक्ट ऑफ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, लैक ऑफ हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, कंप्लीट एपैथी एंड लैक ऑफ गवर्नेंस, लोकल इलेक्शंस, नो सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स, रिलीजियस गैदरिंग्स एंड माइग्रेंट्स अक्रॉस इंडिया। यस, इंडिया की कितनी परसेंट जनसंख्या अफेक्टेड है कोविड से, मैं बता दूं, जब ये तब मालूम चलेगा जब बहुत इफेक्टिव टेस्टिंग होगी एट द ग्रास रूट्स लेवल, लेकिन गांव में टेस्टिंग को लेकर अपने आप ही अलग चैलेंजेस हैं। आइए देखते हैं सॉल्यूशन, प्लानिंग फॉर द फ्यूचर वेव्स ऑफ द पैंडेमिक। ये आगे के लिए सॉल्यूशन बता रहे हैं इस आर्टिकल में, यहां से भी केवल 4-5 पॉइंट निकालना है। ये देखिए सॉल्यूशंस फ्यूचर वेव रोकने के लिए। देखिए भाई कोविड वैक्सीन जितना, देखिए कोविड वैक्सीन के ऊपर एक्सपोर्ट या बाकी चीजें पे जो डिस्कशंस चल रहा है, ठीक है, द थिंग इज नॉट अबाउट दैट एक्सपोर्टिंग कोविड वैक्सीन इज अ बैड थिंग, बट यस प्लानिंग एंड मैनेजमेंट इज द ओनली वे आउट। देखिए फॉर एग्जांपल यूके या यूरोपियन यूनियन ने भी अपने यहां से एक्सपोर्ट किए हैं वैक्सीन, यस,
अपने यहां से एक्सपोर्ट किए ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स, आज से नहीं एक साल से एक्सपोर्ट कर रहे हैं ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, ऑक्सीजन सिलेंडर यूरोप, ये अफ्रीका की तरफ, लेकिन दे हैव प्लान्ड वेल द एक्सपोर्ट्स ऑल्सो। उनका एक फिक्स रेशियो है एक्सपोर्ट्स और क्या लोकल पॉपुलेशन के लिए रहेगा, दैट्स इट। अल्टीमेट द थिंग बॉयल्स डाउन टू ओनली वन कंसेप्ट, प्लानिंग एंड मैनेजमेंट इज नीडेड इन दिस पैंडेमिक। डू यू एग्री? प्लानिंग एंड मैनेजमेंट इज नीडेड इन दिस पैंडेमिक। इस पैंडेमिक को काउंटर करने के लिए प्लानिंग चाहिए, आप इंडिविजुअल है आपके लिए भी और डिफरेंट गवर्नेंस लेवल्स के लिए भी, दैट्स इट। आइए आगे बढ़ते हैं, सॉल्यूशंस क्या क्या यहां लिखा हुआ है। सॉल्यूशंस देखिए, ये कुछ नया नहीं बता रहे हैं, वही चीजें बता रहे हैं जो हमें पता है लेकिन तरीके से बता रहे हैं। हैव अ लुक, दिस पर्सन इज टॉकिंग अबाउट द फर्स्ट सॉल्यूशन सर्विलांस स्ट्रेटेजी। ये कह रहे हैं सर्विलांस स्ट्रेटेजी जब तक नहीं ठीक किया जाएगा ये नहीं बीमारी ठीक होगी। ये देखिए सर्विलांस का मतलब क्या, लोकल गवर्नमेंट्स। आप देख रहे हैं वही केरला केस स्टडी इज कमिंग अप, लोकल गवर्नमेंट। इट्स इजी टू ब्लेम, ये देखिए यहां लिखा हुआ है, इट्स इजी टू ब्लेम द मॉडल्स मॉडलर्स फॉर फेलिंग टू प्रेडिक्ट कोविड वेव्स, बट ये जो मॉडल आता है कोविड का, पहला वेव कब आएगा, सेकेंड वेव पीकिंग कब होगा, ठीक है, जो मैथमेटिकल मॉडल्स आते हैं, ठीक है, ये क्यों आ रहा है, ये क्यों फेल कर रहे हैं वेव्स प्रेडिक्ट करने के लिए, क्योंकि देर इज अंडर रिपोर्टिंग ऑफ केसेस, अंडर टेस्टिंग, अंडर टेस्टिंग, ये देखिए अंडर रिपोर्टिंग ऑफ केसेस, और ये इसलिए है स्टूडेंट्स बिकॉज द लोकल गवर्नमेंट्स आर नॉट एम्पावर्ड, लोकल गवर्नमेंट्स आर नॉट एम्पावर्ड। तो क्या एक सॉल्यूशन है लोकल गवर्नमेंट्स को एम्पावर करने के लिए, एम्पावर करना फॉर प्रॉपर सर्विलांस जैसे केरला ने किया है, पहला तरीका। सेकेंड पॉइंट ये कह रहे हैं सेकेंड रास्ता वैक्सीनेट करना मैक्सिमम पॉपुलेशन को, अभी भी समय है वैक्सीनेटिंग द होल पॉपुलेशन, और वैक्सीनेशन तभी आएगा जब वैक्सीन प्रोड्यूस होंगी, वैक्सीन प्रोडक्शन मास लेवल, ये देखिए वैक्सीन प्रोडक्शन, ठीक है, सेकेंड रास्ता ये बता रहे हैं, सेकेंड रास्ता, ये देखिए कुछ नया नहीं लेकिन वही चीजों को तरीके से बताना, ठीक है। एंड टेल मी स्टूडेंट्स, ये सर्विलांस हो या वैक्सीनेटिंग हो, क्या इसमें सेंटर स्टेट रिलेशनशिप चाहिए? अच्छा, सेंटर स्टेट रिलेशनशिप, टेल मी, यस, प्रॉपर सेंटर स्टेट रिलेशनशिप, लड़ाई नहीं करना है, साथ मिलकर आगे बढ़ना है, और इसके लिए दोनों, बोथ शुड प्रमोट अकाउंटेबिलिटी। ये देखिए अकाउंटेबिलिटी, ये देखिए, किसी को भागना नहीं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से, दोनों को आगे आना पड़ेगा। देखिए अभी ये दिस आर्टिकल डिस्कसिंग सेकेंड वेव केम अप, उसने दिखा दिया कि इंडिया के अंदर कितनी कमियां हैं, अब अगला वेव अगर रोकना है तो हमें पहला सर्विलांस ठीक करना पड़ेगा, सेकेंड वैक्सीनेशन पे फोकस करना पड़ेगा, थर्ड सेंट्रल स्टेट रिलेशनशिप पे काम करना पड़ेगा। एंड फोर्थ स्टूडेंट्स, लास्ट में ये लिखा हुआ है अल्टीमेटली ये तब तक पॉसिबल नहीं होगा जब तक कि पब्लिक हेल्थ केयर ठीक से बनाया जाए, पब्लिक हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर, द फोर्थ पॉइंट, दैट्स इट, फोर्थ पॉइंट आउट है, पब्लिक हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर, प्रोमोटिंग पब्लिक हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर, ये देखिए, ठीक है। अल्टीमेटली मैं बता दूं आपको दैट जो अच्छे काम कर रहे हैं उनको आगे बढ़ाना पड़ेगा स्टेट्स में, जो खराब काम कर रहे हैं उन्हें बोलना पड़ेगा सीखो दूसरे स्टेट से, स्टेट्स के बीच में कोऑपरेशन लाना पड़ेगा, सेंट्रल स्टेट्स के बीच में कोऑपरेशन लाना पड़ेगा, पब्लिक हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर वापस रोबस्ट करना पड़ेगा। एंड लेट मी टेल यू, बिल्डिंग्स बनी हुई है मैक्सिमम जगह पे, आपको केवल मेंटेनेंस पे फोकस करना है, मेंटेनेंस, यस। लेकिन इसके अलावा सबसे बड़ी बात, फिफ्थ पॉइंट, आप लोग, आपको हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स पढ़ाने पड़ेंगे इन द कंट्री, हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, फोकस ऑन इंक्रीजिंग द हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स इन द लॉन्गर टर्म, ये देखिए फिफ्थ पॉइंट, हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स। आपने देखा होगा स्टूडेंट्स, मुझे तो याद है लास्ट मींस व्हेन वी वर प्रिपेयरिंग फॉर द पीएमटी एग्जाम बिफोर, मींस आफ्टर 12th स्टैंडर्ड बिफोर ग्रेजुएशन,
हमारे समय सीट्स निकलते थे, सीबीएसई ऑल इंडिया पीएमटी था, ठीक है, सीट्स निकलते थे 1,500, ठीक है, अभी भी बढ़ के जितना भी हुआ होगा। मेडिकल हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के लिए इतनी कम सीट है इंडिया में दैट 40,000 लोगों पे एक डॉक्टर आता है इंडिया में। क्या ये बहुत पुअर है? टेल मी, ये एवरेज है? एक डॉक्टर 40,000 लोगों पे आता है। अगर दूसरे कंट्रीज का आप सीट्स देखिएगा मेडिकल कॉलेजेस का, तो इंडिया से कहीं ज्यादा है, ठीक है, इंडिया से कहीं ज्यादा है। इट्स अ मैसिव डिफरेंस। यू गो टू, इतनी ज्यादा सीट्स हैं रशिया में या यूएस में या यूरोपियन कंट्रीज में या चाइना में, चाइना रिसेंट राइज, ठीक है, कि यहां के स्टूडेंट्स जाते हैं वहां पे एमबीबीएस करने के। नहीं, यहां के स्टूडेंट्स वहां जाकर पढ़ने जाते हैं, चाइना से, रशिया से, यूरोप से डिग्री लेकर आते हैं, क्योंकि इतनी सीट्स हैं कि वहां के लोगों के लिए वहां के स्टूडेंट्स एडमिशन ले रहे हैं, एंड देन ऑल्सो द सीट्स आर वैकेंट। एंड इन इंडिया वी हैव वेरी लेस सीट्स इन द गवर्नमेंट कॉलेजेस। प्राइवेट कॉलेजेस आर हैविंग सीट्स, मैसिव अमाउंट ऑफ मनी। अब आप लोग सर क्यों नहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं इसमें? क्योंकि इसमें पैसा लगता है। बट डोंट यू थिंक इट इज अ क्रेडिबल इन्वेस्टमेंट? ये हमेशा रिटर्न देगा। कैसी इकोनॉमी होगी वो स्टूडेंट्स जहां पे हेल्थ केयर पे फोकस ही नहीं है? टेल मी वन थिंग, आप ऑफिस जाते हैं काम करने के लिए, टेल मी वन थिंग दैट अगर आपका आपकी आपकी हेल्थ खराब है किसी दिन ऑफिस में, विल यू बी एबल टू परफॉर्म टू योर फुलेस्ट पोटेंशियल? टेल मी इन द चैट बॉक्स। क्या आप ऑफिस में फुलेस्ट पोटेंशियल से काम कर पाते हैं? अगर जरा सा भी फील हो रहा है कि नहीं, वॉमिट टाइप का टेंडेंसी हो रहा है या फीवर टाइप का कुछ आया हुआ है या हेडेक कर रहा है, आप नहीं काम कर पाते। कैसा, तब कैसा इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट? आप वहां जाकर जो काम 2 घंटे का, यू विल बी परफॉर्मिंग इन 6 आवर्स या 8 आवर्स। ये देखिए, द सेम थिंग विच आई एम, वट एम आई टॉकिंग अबाउट इज नॉट अबाउट फ्रॉम माई सेल्फ, दिस इज फ्रॉम जापान एंड सिंगापुर। जापान ने कभी यही कहा था कि वट इज द नीड ऑफ द इकोनॉमी अगर उसमें काम करने वाला पर्सन ही हेल्दी नहीं है तो। जापान का यही कंसेप्ट रहा है कि हम इकोनॉमी को कहाँ लेकर जाएंगे जब वहां का, जब उसके इकोनॉमी के अंदर जो बंदा काम कर रहा है ना वो हेल्दी है, ना वो शिक्षित है, ना वो स्किल्ड है। वेर विल वी गो फ्रॉम हेयर? एंड दिस इज वाई जापान इज टेकन एज अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। डू यू एग्री? HRD, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। ये देखिए, सो इट्स अल्टीमेटली द थिंग इज व्हाट इज द प्रायोरिटी। सो यहां लिखा हुआ है हेल्थ केयर प्रोफेशनल शुड कम अप। अब देखिए, डॉक्टर्स, पैरामेडिक स्टाफ जितना इंडिया में बहुत कम है एज कंपेयर टू द पॉपुलेशन। ये तो एक नया नया फील्ड हो जाएगा स्टूडेंट्स एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने का। डू यू एग्री? डू यू एग्री? डॉक्टर्स और पैरामेडिक स्टाफ के लिए नए नए सीट्स आएंगे, कॉलेजेस आएंगे, तो ये एक नया एरिया हो जाएगा जॉब देने के लिए, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए, पैरामेडिक स्टाफ के लिए, वैक्सीनेशन के लिए। यस, इट कैन प्रोवाइड टू बी अ न्यू सिल्वर लाइनिंग इन जीडीपी। जीडीपी में द नेक्स्ट बिग थिंग हेल्थ केयर इन्वेस्टमेंट्स, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, दैट्स इट। एक नया इंजन बन जाएगा एम्प्लॉयमेंट जनरेटर का ये फील्ड, दैट्स इट। एंड दिस इज व्हाई इट्स नीडेड। ये देखिए, वैक्सीनेशन मेक इन इंडिया, ठीक है, मेक इन इंडिया, मेड इन इंडिया प्रमोट किया जा रहा है, ठीक है। एंड दिस क्या कहते हैं, अल्टीमेटली फोकस यही है, रिसर्च इन इंडिया, रिसर्च इन इंडिया, एजुकेट इन इंडिया, एंड यस फोकस ऑन इंडिया प्रोग्राम। बस अगर इन चीजों पे फोकस किया जाए तो हेल्थ केयर रोबस्ट हो जाएगा, रोबस्ट हेल्थ केयर, दैट्स इट। तो यू कैन वेरी वेल इमेजिन व्हाट इज दिस टॉकिंग अबाउट। इट्स अल्टीमेटली वेरी इंपॉर्टेंट, फ्रंट लाइन वर्कर्स लाना बहुत जरूरी है हेल्थ केयर में, पब्लिक हेल्थ में। एंड डॉक्टर्स एंड पैरामेडिक स्टाफ, दे आर डूइंग अ वेरी ग्रेट वर्क, सैल्यूट टू दिस पीपल। बहुत बड़ा काम कर रही है लोग, हॉस्पिटल में रह रहे हैं इतने डेंजर सिचुएशन में और फिर भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सर्विलांस में ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में ये अच्छा काम कर रहे हैं, ये इसके अलावा वैक्सीनेशन में अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं ये लोग। लेकिन गांव में इन लोगों की कमी है, दैट्स इट।
That's it. तो यहाँ लिखा हुआ है द आर्टिकल एंड्स विद इट्स टाइम टू हैव प्लान्स फॉर द पैंडेमिक्स टू. We need to improve the health system and public health and regularly review the plans to ensure that we prevent future disasters. Yes, हमें एक robust pandemic preparedness plan develop करना पड़ेगा. Is this pandemic a disaster, students? Tell me. और क्या इसको manage करना एक disaster management होगा? Yes. ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा अगर National Disaster Response Force NDRF रखा है इंडिया ने. नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स, ऐसे ही नेशनल पैरामेडिक रिस्पांस फोर्स NPRF या नेशनल डॉक्टर्स रिस्पांस फोर्स रखना जरूरी है. अब डू यू एग्री इन सीइंग दिस पैंडेमिक वी नीड अ स्किल्ड टास्क फोर्स. यस, जो जगह जगह जा सके सर्विलांस करने के लिए, जहां पे आउटब्रेक हो रहा है डिजीज का वहां जाकर रोक सके बीमारी को. नेशनल पैरामेडिक रिस्पांस फोर्स या नेशनल डॉक्टर रिस्पांस फोर्स, दैट्स इट, इट्स नीडेड NDRF के तर्ज पे इट्स नीडेड स्टूडेंट्स, क्योंकि डिजास्टर्स ये हैं. एपिडेमिक्स आर डिजास्टर्स, ये देखिए, पैंडेमिक्स आर डिजास्टर्स. यस, बिल्कुल हैं आशा वर्कर्स, बिल्कुल हैं, बट आर दे स्किल्ड इनफ? उन्हें स्किल करने के लिए ऐसा रिस्पॉन्स फोर्स चाहिए. Clear. So give this, end this answer with this only. Disaster management is incomplete if we don't have preparedness plan for countering the pandemic. And in this preparedness plan, we need a specialized task force also. That's it. ठीक है, तो एक सवाल तो यहाँ बनता है ना students, एक सवाल यहाँ बनता है. ठीक है, ultimately. देखिए, developing countries, specifically South Asia में ना एक बहुत बड़ी समस्या है. हेल्थ केयर को कभी सीरियसली लिया ही नहीं गया है, जबकि डेवलप्ड कंट्रीज एंड डेवलपिंग कंट्रीज में यही फर्क है. हेल्थ केयर एंड एजुकेशन, वेस्टर्न वर्ल्ड एंड जापान इवन, उसने सबसे पहले उसी को उठाया. ठीक है, तो एक सवाल यहां बनता है, ये देखिए. ठीक है, एनालाइज द रीजंस, क्या वजह है, एनालाइज द रीजंस फॉर द रूरल स्प्रेड ऑफ कोविड COVID-19. क्या रीजन से, क्या वजह है, ये पहला आर्टिकल था. एंड सेकेंड आर्टिकल में से क्या निकालना है, दिस हाउ शुड इंडिया प्लान फॉर काउंटरिंग फ्यूचर वेव्स ऑफ पैंडेमिक. 15 मार्क्स, 250 वर्ड्स. हेल्थ केयर शुड बी द कोर ऑफ एनी कंट्री. एनालाइज द रीजंस फॉर द रूरल स्प्रेड ऑफ COVID-19. हाउ शुड इंडिया प्लान फॉर काउंटरिंग फ्यूचर वेव्स ऑफ पैंडेमिक. 15 मार्क्स, 250 वर्ड्स. यस, इवन केरल मॉडल हैज फोकस्ड अपॉन मेडिकल फील्ड ओनली. केरल मॉडल तो ऐसा है कि ओमान, यूएई, इजराइल, ठीक है, लेबनन, इराक, कुवैत, सऊदी अरब, वहां पर पूरा पैरामेडिक स्टाफ केरल का है, देखिएगा. ठीक है, Analyze the reasons for the rural spread of COVID-19. How should India plan for countering future waves of pandemic? 15 marks, 250 words. तो क्या आप लोग चाहते हैं, ये कल के आर्टिकल्स थे, एक और भी कल का आर्टिकल है, ब्लैक सी बेल्ट पे ये कल का आर्टिकल है, यूक्रेन रशिया क्राइसिस. बस छोटा सा आर्टिकल है, बस डिस्कस करते हैं, 5 मिनट लगेगा मुश्किल से, 5 to 10 minutes more. Black Sea. This article is upon the Czar of Brinkmanship must seek peace. ये रशिया के ऊपर डिस्कशन है इस आर्टिकल का. ठीक है, इस आर्टिकल का पूरा डिस्कशन रशिया के ऊपर है स्टूडेंट्स. रशिया के बारे में यहां कुछ बताया जा रहा है. ठीक है, और ब्रिंकमैनशिप का मतलब क्या होता है, Czar का मतलब क्या होता है, राजा, किंग, जो किंग को कहते थे रशिया में पहले. ब्रिंकमैनशिप का मतलब क्या, डेंजरस पॉलिसी, वेरी डेंजरस पॉलिसी.
क्रॉसिंग द सेफ्टी लिमिट्स, क्रॉसिंग द सेफ्टी लिमिट। ये देखिए रशिया के बारे में डिस्कशन है यहां पे। ये है ब्लैक सी बेल्ट। ब्लैक सी बेल्ट में क्या यूक्रेन एंड रशिया आर दे बॉर्डरिंग द ब्लैक सी, टेल मी। ये देखिए क्या ये यहां टर्की भी है, क्या यहां बुल्गारिया भी है, क्या यहां ग्रीस भी है, ये देखिए क्या यहां रोमानिया भी है, टेल मी। क्या ये ऑल द कंट्रीज बॉर्डरिंग ब्लैक सी है? और क्या ये स्टूडेंट, ये बहुत फेमस जगह है क्रीमिया, एटलस में मार्क कीजिएगा क्रीमिया, क्रीमियन पेनिनसुला, ये देखिए क्रीमिया। यहां एक फेमस सी पोर्ट है सेवास्तोपोल, ये देखिए सेवास्तोपोल इज द फेमस सी पोर्ट। यस एग्जैक्टली, केरल मॉडल जो चल रहा है अभी ना, एंड लिटरली मैक्सिमम जो पॉलिसीज आती हैं विलेजेस के लिए दे आर ओनली इन द बुक्स, ठीक है, क्योंकि इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाता है, ठीक है। केरला का तो बहुत अच्छा मॉडल हम लोगों ने आज देखा है, ठीक है। दिस इज वाई केरल का एक आया था, एक डॉक्टर का इंटरव्यू आया था, ठीक है, 3-4 months बैक। यू नो वॉट ही टोल्ड, वी हैव नोन टू लिव विद द पैंडमिक। उसने बस इतना कहा था कि केरल में कभी केसेस कम हुए ही नहीं, जितना कम बाकी जगहों पे हुआ, हम लोगों को अब आदत हो गई है रहने की पैंडेमिक के साथ। एंड द बिगेस्ट थिंग इज दैट केरला हैज एडजस्टेड एंड अडेप्टेड। सबको पता है कैसे कैसे अपने आप को क्या कहते हैं कंट्रोल करना है, सोशल डिस्टेंसिंग क्या है, वी हैव नोन टू लिव विद द पैंडेमिक, ठीक है। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, देखिए ब्लैक सी, ब्लैक सी में सेवास्तोपोल एंड क्रीमिया, ये देखिए क्रीमिया, इसी को क्या रशिया ने 2014 में कैप्चर किया था, 2014 रशिया कैप्चर्ड इट। रशिया से ही, अब रशिया ने क्यों कैप्चर किया, रशिया कहता है रशिया से अलग हुआ था यूक्रेन, ठीक है, यूक्रेन गॉट सेपरेटेड फ्रॉम यूएसएसआर इन 1991, एग्री कर रहे हैं, टेल मी 1991। और अब रशिया कहता है, अब देखिए बॉर्डर्स बने हैं, बॉर्डर्स के दोनों तरफ वही लोग हैं जो पहले यूएसएसआर के पार्ट थे, तो रशिया कहता है कि बहुत सारे जगहों पे रशियंस मेजॉरिटी में हैं। फॉर एग्जांपल क्रीमिया, क्रीमिया में रशियंस ज्यादा है, यूक्रेनियंस कम है, इसलिए मैंने कैप्चर कर लिया। ये देखिए कहा गया, ठीक है कैप्चर कर लिया यूक्रेन और रशिया, उसी समय से ये यूक्रेन का पार्ट था, उसी समय से कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, एंड यूक्रेन के सपोर्ट में यूएस है, यूरोपियन यूनियन है और नेटो है। क्या नेटो का नाम सुना है आपने, टेल मी, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो ये देखिए नेटो, यूएस एंड यूरोपियन यूनियन आर सपोर्टिंग यूक्रेन, रशिया एक तरफ। क्या ये कोल्ड वॉर का सिनारियो चल रहा है, कोल्ड वॉर बिटवीन रशिया, रशिया चाइना एक तरफ और एक तरफ यूएस लेड ग्रुप, ये देखिए। अब बोलिएगा ठीक है सर, और अब क्या हुआ सर, ये देखिए अब नया कॉन्फ्लिक्ट, ये है यूक्रेन का ईस्टर्न पोर्शन डॉनबास, इसको डोनेट्स भी कहते हैं, डोनेट्स बेसिन। मैं बता दूं यूक्रेन की हिस्ट्री स्टूडेंट्स, यूक्रेन जब यूएसएसआर का पार्ट था, इट वाज द हब ऑफ इंडस्ट्री, पूरे यूएसएसआर का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल हब और माइनिंग हब यूक्रेन था। यूक्रेन में क्या नहीं पाया था, वो भी डोनेट्स बेसिन में, ये देखिए डोनेट्स बेसिन में क्या नहीं पाया जाता है, हैव अ लुक, गोल्ड, आयरन ओर, ये देखिए वेनेडियम, ये देखिए क्रोमियम, ठीक है क्रोमियम, मैंगनीज, बॉक्साइट, और अब ब्लैक सी के आसपास के बेल्ट में क्रूड ऑयल एंड नेचुरल गैस, ये देखिए, और ये सब डोनेट्स बेसिन के आसपास, ये देखिए। अब रशिया कह रहा है डोनेट्स बेसिन में भी रशियंस ज्यादा हैं, ठीक है कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है वहां, रशियंस के जो ग्रुप्स हैं दे आर प्रमोटिंग सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स, ये देखिए। यूक्रेन इज फेसिंग द बिगेस्ट क्राइसिस ऑफ द मॉडर्न टाइम्स एट प्रेजेंट, रशियंस, रशियंस इन यूक्रेन
ठीक है, अब यहाँ कहा जा रहा है दैट ये जो रशियंस हैं, अब दोनों तरफ के अलग अलग दिस क्या कहते हैं शब्द हैं। रशिया कह रहा है कि रशियंस को यहाँ पे इंडिपेंडेंस चाहिए, रशियंस वॉन्ट टू यूनाइट विद रशिया, ठीक है। वहीं यूक्रेन कह रहा है दैट दिस इज बीइंग इंस्टिगेटेड बाय रशिया, इस जगह पे कन्फ्लिक्ट। ये देखिए, और यही वजह है क्या यहाँ कोल्ड वॉर, क्या ये सबसे ज्यादा बड़ा एरिया कोल्ड वॉर का इमर्ज कर रहा है अपार्ट फ्रॉम वेस्ट एशिया। वेस्ट एशिया से अब सबका ध्यान हट चुका है, अब ये रीजन, पहले क्रीमिया अब डोनेट्स। ये देखिए, पहले क्रीमिया अब डोनेट्स, अल्टीमेटली अगर डॉनबास बेसिन या डोनेट्स बेसिन जो यूक्रेन का है, अगर इस पे किसी कंट्री ने कैप्चर कर लिया, या अगर यूक्रेन का ये पार्ट है, इट इज द इकोनॉमिक हब ऑफ यूक्रेन, लेट मी टेल यू, ऑफ यूक्रेन, इकोनॉमिक हब। इसलिए आज का ये कल का आर्टिकल है, व्हाट इज दिस शोइंग, ब्रिंकमैनशिप। ब्रिंकमैनशिप इज अ डेंजरस पॉलिसी बीइंग परस्यूड बाय रशिया व्हिच हैज क्रॉस्ड ऑल द सेफ्टी लिमिट्स इन ब्लैक सी। यहां लिखा हुआ है सब हेडिंग में, रशिया एंड द अदर प्लेयर्स इन द यूक्रेनियन क्राइसिस नीड टू बी प्रूडेंट इनफ टू रिजॉल्व द क्रॉनिक टेंशन। ये क्रॉनिक है, 7-8 साल से लगातार टेंशन चल रहा है, रिजॉल्व करने के ऊपर फोकस रहना चाहिए। अब आप बोलिएगा सर क्या ये आर्टिकल, सारा आर्टिकल इंपॉर्टेंट है? नहीं, इस आर्टिकल से क्या उठाना है यूपीएससी के लिए, क्या उठाना है ध्यान दीजिएगा, लिख लीजिए पहले, हैव अ लुक। ठीक है, ये देखिए क्या उठाना है यहां से, प्रीलिम्स के लिए इस आर्टिकल से क्या इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स नोट कीजिए स्टूडेंट्स। आई होप द सेशन इज गोइंग ऑन इंटरेस्टिंग। ये देखिए क्रीमिया कहां पे है, लोकेशन, लोकेशन सी ऑफ एजोव कहां पे है, लोकेशन। थर्ड, डॉनबास कहां पे है, यानी डोनेट्स कहां पे है, लोकेशन प्रिलिम्स के लिए। एंड फोर्थ, ब्लैक सी बॉर्डरिंग कंट्रीज प्रिलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बॉर्डरिंग कंट्रीज। उसके बाद इस आर्टिकल से बस 20 वर्ड्स उठाना है, इस आर्टिकल पे सेपरेट क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है, 20 वर्ड्स उठाना है। क्या कोल्ड, न्यू कोल्ड वॉर, न्यू कोल्ड वॉर जो चल रहा है यूएस लेड ग्रुप वर्सेस चाइना रशिया लेड ग्रुप में, ये देखिए न्यू कोल्ड वॉर, वन इंस्टेंसेस या वन प्लेस इज ब्लैक सी। तो यहां से केवल 20 वर्ड्स, यहां कंफ्लिक्ट क्या चल रहा है, बस रशिया टूक ओवर क्रीमिया, क्रीमिया को एनेक्स किया रशिया ने 2014 में, एंड रशिया इज ऑल्सो कीपिंग एन आई अपॉन डॉनबास, ओनली दिस मच। न्यू कोल्ड वॉर वर्ल्ड हिस्ट्री का टॉपिक, ये देखिए वर्ल्ड हिस्ट्री, ये देखिए पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, इस टॉपिक पे बहुत ध्यान देने की जरूरत है। सेकंड पॉइंट, अगर नेटो, नेटो के ऊपर कुछ भी सवाल आया, नेटो एक्सपेंशन, यूक्रेन इज ट्राइंग फॉर एंट्री इनटू नेटो, यूक्रेन अभी नेटो में ट्राई कर रहा है एंट्री पाने के लिए, क्योंकि उससे वो सिक्योर हो जाए, ध्यान दीजिए। सेकेंड पॉइंट, आई रिपीट, न्यू कोल्ड वॉर 20 वर्ड्स फ्रॉम हियर, नेटो पे कुछ भी आएगा, नेटो का रेलेवेंस या एक्सपेंशन, डोंट फॉरगेट टू मेंशन यूक्रेन इज ट्राइंग फॉर, ठीक है, यूक्रेन इज ट्राइंग फॉर मेंबरशिप इनटू नेटो, आफ्टर विच इट विल बिकम सिक्योर, सिक्योर अगेंस्ट रशिया, दैट्स इट। एंड थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट, क्या वेस्ट एशिया के अलावा, वेस्ट एशिया के अलावा ये एक नया कन्फ्लिक्ट जोन है, अपार्ट फ्रॉम वेस्ट एशिया अ न्यू कन्फ्लिक्ट जोन, ये देखिए। बस तीन चीजें इस आर्टिकल से, और कुछ नहीं उठाना है, ठीक है, इंडिया पे ज्यादा इंपैक्ट्स नहीं पड़ने वाले हैं, इंपैक्ट्स पड़ेंगे अगर यहां वॉर ब्रेकआउट करेगा तो, इस जगह पे, अदरवाइज वॉर ब्रेकआउट तो नहीं करेगा, इंपैक्ट्स नहीं पड़ेंगे, ठीक है। सो थ्री प्लेसेस टू लिंक दिस न्यूज, यूएस वर्सेस चाइना रशिया, न्यू कोल्ड वॉर, सेकेंड नेटो रेलेवेंस एंड एक्सपेंशन, एंड थर्ड वेस्ट, अपार्ट फ्रॉम वेस्ट एशिया न्यू कन्फ्लिक्ट जोन ब्लैक सी बेल्ट। सो दैट्स इट फ्रॉम माय साइड फॉर टुडे, ठीक है। आज और भी देखिए, नेटो का मैंने यहां अटैच किया हुआ है, नेटो क्या था, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन क्या था, मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है आप लोगों को, ठीक है, ठीक है।
और इसके अलावा हम लोग एक और आर्टिकल आज आया था सोशल सिक्योरिटी के ऊपर, हम लोग कल इस आर्टिकल को देखेंगे, बहुत अच्छा आर्टिकल है आज के द हिंदू में। वी फिनिश्ड ऑफ ऑल द आर्टिकल्स ऑफ यस्टरडे, ठीक है, एंड आज का आर्टिकल सोशल सिक्योरिटी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन से हम लोग उठाए हैं इस टॉपिक को, हम लोग देखेंगे व्हाट इज सोशल सिक्योरिटी और इंडिया में क्या क्या कमी है। दैट्स इट स्टूडेंट्स, आई होप यू एंजॉयड द सेशन। थोड़ा सेशन लंबा हो गया बट दो दिन के न्यूज थे, नॉट टू वरी अबाउट, यू आर इन वेरी सेफ हैंड्स रिगार्डिंग करेंट अफेयर्स। एक सवाल दिया गया है आपको आज, और वो सवाल है रूरल स्प्रेड के पीछे क्या वजह है एंड कैसे फ्यूचर वेव्स रोके जाए पैंडेमिक के। मैं अभी 15 मिनट में पीडीएफ आएगा, डोंट वरी, अप ऑन द टेलीग्राम चैनल। ये देखिए टेलीग्राम चैनल स्टूडेंट्स, यहां पे ये देखिए अनअकैडमी अंडरस्कोर अनुराग अंडरस्कोर सिंह, और शाम को मिलते हैं हम लोग स्पेशल क्लासेस में, ठीक है। ये देखिए, धन्यवाद स्टूडेंट्स, नमस्कार, जय हिंद, बी प्राउड टू बी इंडियन सिटीजन बिकॉज ऑफ द फ्रीडम फाइटर्स हु fought for India's independence with such ethics and such moral values. And yes, give your best in the examination and also give your best. सबसे अच्छा परफॉर्म कीजिए once you go inside the system. That's it. Take care. और आज शाम को फिजिकल ज्योग्राफी में हम लोग देखेंगे, आज आगे का टॉपिक देखेंगे मेंटल प्लूम थ्योरी, इस पर यूपीएससी ने पिछले साल सवाल पूछा हुआ है, ठीक है। मेंटल प्लूम थ्योरी क्या है, प्लेटोटोनिक्स के खिलाफ में ये थ्योरी लाया गया था, सेम पर्सन ने ब्रॉट आउट, जो विल्सन, विल सी इट इन डिटेल, डोंट वरी एंड टेक केयर, बाय बाय स्टूडेंट्स, आई विल एंड द